Okay, ji. Assalamu alaikum, everyone. My name is Asma Omar. I have an experience of around 16 years, a diverse experience with various organizations. And actually, I work from two main areas. One is organizational psychology, and the other one is human resource management. And with the help of the blend of these two main areas, I conduct consulting services. I do one-to-one coaching, counseling, as well as conduct training programs for corporates. Currently, I'm working, I'm an outsourced by Tetra Pak and Nestle Pakistan, working on few projects with them. Other than that, I'm a permanent resource person with the USAID, as well as just started a research program with UNDP. As a UN, as well as a Higher Education Commission, and that the proposals, or you can say that the training, the research which we are going to talk about is the psychological impact of COVID-19 and how to build a peace in the society, and the other research is the effectiveness of training. So I believe that as a facilitator, my passion is to help people explore their inner potential to achieve their personal and organizational goals at large. So I feel that my credo is to help people to see the future, and they can see the future unless and they can't see the future unless and until they try to change their own attitude. That's all about it. Thank you very much. Thank you very much, Asma. Thank you. Atif Siddiqui Saab, please introduce yourself. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Atif Siddiqui. I'm working in financial institution as an assistant vice president at the HR department. And since 17 years, I have been in the field of HR and training development. I am a life coach and a recruiter. And one thing I would like to mention myself, I am a student. I am still learning. And I'm very much happy when people call me a student. So I'm still exploring myself. I'm still exploring the HR, and I'm still exploring the training and development. That's all from my side. Jazakallah, Atif Saab. Thank you. Ji, Amreen Iqbal, please, aap apna introduction dijiye. Unmute, zara, please, kar le apne mic ko. अच्छा चलिए जब तक अमरीन हमारे साथ आती हैं तो हम सायमा गजल से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप जरा अपना इंट्रोडक्शन दे दें प्लीज. सायमा अनम्यूट कर लें अपने माइक को प्लीज. जी कैन यू हेयर मी. हाँ जी आप दोनों आगे चलें. दैट्स ग्रेट. चलिए सायम अमरीन पहले आप अपने इंट्रोडक्शन दे दीजिए फिर सायमा से हम ले लेते हैं. जी अमरीन प्लीज. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बे ज़िदनी इल्मा. अमरीन जैसा का नाम आपको जाहिर है छोटी सी नफ्सियात की जो है वो तालिबे इल्म हूँ और थोड़ा बहुत एकेडेमिया से और मीडिया से ताल्लुक है मेरा. एंड दैट्स व्हाट अ लिटिल बिट इंट्रोडक्शन अबाउट मी. रेस्ट जो है डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी. आई एम ऑन माय वर्क स्टेशन राइट नाउ एंड आई विल शो यू एक्चुअली हाउ वी आर वर्किंग इन इन एक्चुअल ऑन द वर्क स्टेशंस. थैंक यू सो मच. कैरी ऑन प्लीज. दैट्स ग्रेट. जी साइमा प्लीज ओवर टू यू. जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. I'm Dr. Saima Ghazal, and I am associated with the teaching and research and academia for the last 19 years. I'm assistant professor in applied psychology, University of the Punjab. I did my PhD from Michigan Tech, USA, and then I did my fellowship from University of Oklahoma, USA. And I am a decision scientist, and I'm a risk literacy expert along with organizational psychologists. That's great. जी रुमैसा सरोही भी हमारे साथ हैं तो I would request कि अगर आप अपना introduction रुमैसा please दे दें. Sure. Can you hear me? Yeah. We can hear you. Okay. Perfect. So my name is Rumesa Sarohi. Professionally, I am academically I'm a legal graduate. I'm a law graduate, and professionally I'm working as a life coach at the moment as a youth activist. Apart from that, I'm working on a certain training project
on the national level, on the global level, with the different organizations. Apart from that, I do whole different certifications and different dilemmas related to the trainings and the development, serving different organizations across Pakistan, and working full-time as an immigration consultant. So I'm practicing as a legal immigration advisor at the moment. That's all about me. That's great. Very nice. जी अब HR Legends के जो founder हैं हमारे गुलाम मुस्तफा साहब, उनसे मैं request करूँगा कि वो भी अपना introduction जो है जरा दे दें, बता दें. वैसे तो बहुत सारे लोग माशाल्लाह उन्हें जानते हैं, और प्लीज जरा गुलाम साहब. सर मेरा कोई तारुफ नहीं है, मेरा यही तारुफ है कि इतने सारे अच्छे सारे लोग मेरे साथ हैं और हम लोग एक नोबल कॉज के लिए काम करें. सो आई रिक्वेस्ट यू के काइंडली प्रोसीड करें. जी अच्छा, इस सबसे पहले तो मैं आलिया से क्वेश्चन जो है ना वो करूंगा. आलिया आपको आवाज आ रही है? जी आलिया, जैसे कि आपको पता है कि COVID-19 की वजह से ग्लोबली बहुत सारे मुस्लिम मसाइल चल रहे हैं, और ऑर्गेनाइजेशंस भी अब वो चेंज हो रही हैं, तो लेऑफ्स की तरफ. अब क्या देखती है यार, का क्या रोल होएगा इन सारे सिनेरियो में? एचआर का रोल हसन आसमी बहुत क्रिटिकल है, बिकॉज हम बैठे ही लोगों को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हैं, सपोर्ट देने के लिए हैं, चाहे वो रूटीन टाइम हो या इस किस्म की कोई टफ सिचुएशंस हो. सी इट्स नॉट जस्ट अबाउट द लेऑफ्स जो कि लोग एक्सपीरियंस करेंगे, द फियर ऑफ बीइंग लेड ऑफ भी बहुत लोगों को डिस्टर्ब करेगा, ट्रेनिंग से पहले भी, ऑपरेशन स्टार्ट होने से पहले भी, और उसके बाद के ऊपर भी. सो हम लोग जो अपना रोल फोकस कर रहे हैं कि हम जितना लोगों के साथ क्लोज कॉन्टैक्ट मेंटेन कर सकें, अपने एम्प्लॉयज के साथ जितना क्लोज कम्युनिकेशन, प्रिसाइज एंड ओपन कम्युनिकेशन हम उनके साथ मेंटेन कर सकें, दिस इज गोइंग टू हेल्प देम अ लॉट. रादर देन लिसनिंग थिंग्स फ्रॉम हेयर एंड देयर एंड देन स्पेक्यूलेटिंग ऑन इट और उस पर गॉसिप करें और परेशान होते रहें, इट्स बेटर कि जो कंपनी में चल रहा है और जिस तरह चीजें आगे मूव ऑन करेंगी, गुड और वर्स व्हाट सो एवर, हमें बहुत केयरफुली और बहुत इंटेलिजेंटली द सेम थिंग्स हैव टू बी कम्युनिकेटेड टू द एम्प्लॉइज, सो दैट दे डोंट लूज होप, दे डोंट लूज द मोटिवेशन, दे डोंट गेट कॉट अप इन अननेसेसरी एंग्जाइटीज एंड डिप्रेशन एंड फ्रस्ट्रेशन, जो कि बहुत कॉमन सिम्टम्स हो चुके हैं बिकॉज ऑफ दिस कोविड. अच्छा आलिया, जैसे कि हम जब हमने ये सेशन अनाउंस किया था तो लोगों के सवाल थे कि जी के सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि जो हमारी ये जो जॉब इनसिक्योरिटी है, इसका जो इशू है उसको किस तरह हम रिजॉल्व करें. फॉर एग्जांपल जैसे दो तीन लोग हैं उनकी ले ऑफ्स हो गए हैं, चौथा बंदा उसका ले ऑफ नहीं हुआ लेकिन वो इनसिक्योर है कि ड्यू टू अनसर्टेनिटी, अब उसकी जो एग्जाइटी है, उसकी जो ऐसी फीलिंग्स है, उसको किस तरह से एड्रेस किया जा सकता है एचआर के पर्सपेक्टिव से? देखिए, एज आई सेड, कम्युनिकेशन इज द की दीस डेज, राइट? और जो एम्प्लॉइज हैं उनके लिए एक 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 आप कह सकते हैं रिकमेंडेशन या सजेशन ये है कि वो यहाँ वहाँ की सुन के परेशान ना हो. इफ देयर हैव एनी इश्यूज, इफ देयर हैव एनी कंसर्न्स, एनी इनसिक्योरिटीज, एनी थॉट्स, दे नीड टू गेट back either to the health departments or to the concerned HR departments. Layoffs आगे कितने होंगे, कुछ companies कर रही हैं, कुछ maybe बाद में करेंगी. The key is कि आप सिर्फ जो आपकी company आपको information दे रही है, आप उसके ऊपर focus रखें, आप लोगों से बात करें. जहाँ आपके fears आने लगते हैं कि यार उसको निकाल दिया है, कल को मेरी बारी आ जाएगी, you don't have to get caught up in this anxiety का circle, right? Just talk to the people who are actually dealing with all these layers of your business continuity ya jo business ko manage kar rahe hain. So anxieties ko reduce karna kafi had tak employees ji hasan they add to it. ji aaliya ek dafa complete kar le, bilkul aap add kijiyega. ji aaliya, okay. Acha main isme request karunga. ji actually sorry aaliya, aapko ek minute ke liye stop karna padega. अमरीन शी हैज सम अर्जेंट मीटिंग, तो अमरीन जो है वो विजिट करवाना चाह रही थी कि अपने एरिया में वो कैसे मैनेज कर रही है. सो अगर हसन साहब आप अलाउ करें कि हम एक मिनट के लिए जरूर जरूर कर दें अमरीन की तरफ, बिल्कुल
Thank you so much to all of the panelists. My extreme apologies because I've got a meeting with the head of the project. So I quickly, sirf 2 to 3 minutes, I will switch camera to my workstation. Dr. Humayun Taimur, who is actually heading this project, which the government of Punjab, CM, along with the governor, started a project with this University of Health Sciences. Telemedicine ke naam se unhone start kiya hai to facilitate the people to provide the medical and the psychological services at the doorstep considering this COVID-D or iski related to the precautionary measures. So apni essence mein, this is ever for the first time that we are all getting introduced with the digital stuff, that how we can connect with each other and we can facilitate the people at the doorstep. So I'll just thoda sa ek minute ke liye main request karungi Dr. Taimur ko, wo aapse thoda sa zara iske project ke bare mein brief kar denge, fir ek minute hum aapko वर्कस्टेशन दिखा देंगे एंड देन आपको जो है वो मैं इसको आप अपनी डिस्कशन कैरी ऑन करिएगा. डॉक्टर तैमूर हमारे साथ हैं प्लीज. जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? एक्चुअली थैंक यू वेरी मच डॉक्टर अमरीन. डॉक्टर अमरीन ने हमें फ्यू डेज बैक ज्वाइन किया और शी इज एबल टू मेक अ वेरी गुड टीम ऑफ साइकोलॉजिस्ट एंड द सर्विस वी आर प्रोवाइडिंग. एक्चुअली वी आर रनिंग दिस सिस्टम थ्रू टेलीफोनिक ट्रियाज. And after telephonic triage, we have the services of teleconsultations as well. So teleconsultations mein tamam medical issues ko bhi hum cover kar rahe hain. Pehle the focus was simply COVID-19, but afterwards it was changed. Now we are planning ke hum ab isko further horizontally isko badhayen. So psychologists are here. इसकी एक सेपरेट लाइन का भी प्लान किया जा चुका है एंड गवर्नर सीएम पंजाब इंशाल्लाह ताला विल बी ओपनिंग इट वेरी सून सेपरेटली. अभी तो ये हमारे साथ ही काम करें. फर्दर ये कि हमारे यहाँ सबसे पहले टेलीफोनिक ट्रियाज है. वी हैव स्पेसिफिक स्कोरिंग सिस्टम, स्पेसिफिक गाइडलाइंस एंड क्लिनिकल आई वुड से मैनेजमेंट डिफरेंट टूल्स हम यूज कर रहे हैं जिसके जरिए लोगों की कंडीशंस को असेस किया जाता है एंड आफ्टर दैट एडवाइस दी जाती है फ्रॉम अ डॉक्टर. उसी तरीके से वी हैव अ स्कोरिंग सिस्टम फॉर साइकोलॉजिस्ट सर्विसेज, साइकोलॉजिकल सर्विसेज एज वेल, जिसके ऊपर साइकोलॉजिकल एडवाइस दी जाती है और अगर फर्दर रिक्वायरमेंट हो तो साइकेट्रिस्ट को भी इन्वॉल्व किया जाता है. सो दिस इज व्हाट इट इज. आई होप आपको दिखा भी दिया होगा. अभी दिखाना है आपने, आप प्लीज इनको दिखाइए. थैंक यू, बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच डॉक्टर हुमायूं. अब मैं थोड़ा सा आपको क्विकली ये वर्क स्टेशन जरा हम दिखा देते हैं क्योंकि लास्ट नाइट व्हेन वी वर हैविंग अ मीटिंग तो अ लॉट ऑफ पीपल दे वर सेइंग कि हाउ एक्चुअली इट इज वर्किंग. लेट मी स्विच द कैमरा क्विकली. जैसे कि आप जानते हैं डॉक्टर साहब हमारे साथ ये शिफ्ट इंचार्ज हैं, बैठे हुए हैं यहाँ पर. अगर इफ यू कैन सी दिस इज द वर्क स्टेशन और इधर हमारे जो है वो मेडिकल डॉक्टर्स बैठे हुए हैं हु प्रोवाइड द मेडिकल रिलेटेड हेल्प और उधर हमारे जो है मेरे बच्चे बैठे हुए हैं, मेरे टीम मेंबर्स बैठे हुए हैं, साइकोलॉजिस्ट बैठे हुए हैं. दो मोस्ट ऑफ देम दे आर द फ्रेश ग्रेजुएट्स एंड आई गेस दिस इज द दे आर वेरी पैशनेट, दे आर वेरी एंथुजियास्टिक, बहुत काम करने का इनमें पैशन है. तो मैं क्विकली एक दो से थोड़ा थोड़ा आपको जो है वो अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं इंट्रोड्यूस कराऊँ मेरी साइकोलॉजिस्ट की टीम. हमारी तीन शिफ्ट यहाँ पे होती है, मॉर्निंग की, आफ्टरनून की और नाइट की, और 24/7 अवेलेबल है. एंड लेट मी टेल यू वन थिंग, दे आर वर्किंग एज वॉलंटियर्स विच इज द ग्रेट एंड आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू टू एनकरेज दीज यंगस्टर्स हु आर वॉलंटियरिंग देयर सर्विसेज. जहाँ पे लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे, इनके घर वाले परमिशन भी नहीं दे रहे, बट स्टिल दे आर कमिंग. सो सल्यूट टू ऑल ऑफ दीज पीपल क्विकली. बेटा अपना नाम बताइए जरा क्विकली. अमरीन, मैं आपकी सारी टीम को ऑन बिहाफ ऑफ एचएल एजेंट्स फोरम, ये जो सारे यंगस्टर्स हैं ऑल्सो इनके साथ बैठ के मैं खुद को भी यंग महसूस कर रहा हूँ. तो आई वॉन्ट टू कॉन्ग्रेचुलेट ऑल ऑफ यू. अल्लाह ताला ने आपको इस नोबल कॉज के लिए चुने, ये चुने हुए लोग हैं, इनको अल्लाह ने चुनकर इस काउज के लिए जो है ना इस्तेमाल करा अल्लाह ताला की जात. तो ये खुशनसीब हैं. एक बंदा होता है जो खुद काम करते हैं कि अल्लाह ताला उसको लेकर आता है. तो आई वॉन्ट टू सल्यूट ऑल ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच. ये क्विकली अपना नाम बेटा बताइए. माय नेम इज डॉक्टर रक्सा एंड आई एम अ फाइनल ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट एंड आई हैव बीन वर्किंग हियर 24/7 फॉर टेलीमेडिसिन. थैंक यू. क्विकली हिना, हिना जी कोऑर्डिनेट कर रही हैं. माय नेम इज हिना शाह, आई एम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट फ्रॉम अक्सर सईद मेडिकल डेंटल कॉलेज. थैंक यू जी बेटा. अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज सुनील बाजवा एंड आई एम फ्रॉम रिफाइन इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी.
and completed my MS from Ripon University. थोड़ा सा ट्रेनिंग के हवाले से बताएं। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज निजा ताहिर, आई एम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड लेक्चरर एट गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट इस्लामिया कॉलेज के। टू डेज हमारी ट्रेनिंग हुई थी मैम के साथ, दैट वाज अमेजिंग। हमें सीखने को बहुत कुछ मिला और उसके अलावा भी हम यहाँ पे बकायदा जो है वो अपनी सर्विसेज रिसर्च को बताइए, उसके अलावा हम अपनी रिसर्च को हमने स्टार्ट किया है यहाँ पे। हम मुख्तलिफ जो है मतलब कोरोना वायरस के वजह से क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हो रहे हैं, हम उसके ऊपर रिसर्च भी अपनी स्टार्ट करें। क्वेश्चनेयर बताइए जो हमने, और हमने एंजाइटी के ऊपर अपना क्वेश्चनेयर जो है वो ट्रांसलेट किया है उर्दू में भी और पंजाबी में भी, और अब हम उसको यूटिलाइज कर रहे हैं। थैंक यू। कुछ जी मैं क्विकली जो है वो एक दो डॉक्टर्स भी हमारे साथ, हमारे कुलीग्स, हमारे शाना बशाना काम कर रहे हैं, तो उनसे भी अगर आप मुझे अलाउ करेंगे थोड़ी देर के लिए। हसन, कैन आई हैव जस्ट वन और टू मिनट्स मोर? जी जी जरूर जरूर, लेकिन आपने ये भी बताना है कि इतनी एनर्जी इनमें कैसे आ रही है नजर, माशाल्लाह दे ऑल आर वेरी एनर्जेटिक। आपने वो फॉर्मूला जरूर हमसे शेयर करना है अमरीन। कैन यू इमेजिन, आई जस्ट जॉइन देम हार्डली अ वीक अगो, दो दिन के अंदर टीम प्रिपेयर की, दो दिन में इनकी ट्रेनिंग की, और उसके बाद माशाल्लाह दीज बच्चास दे आर कमिंग, 5-5 की हमारी शिफ्ट है और इंशाल्लाह और भी हमें लोग ज्वाइन कर रहे हैं। ये जी हमारे डॉक्टर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं क्विकली जी। Thank you so much, ji. Usually people they think that the doctors and the psychiatrists and the psychologists they don't work in collaboration. Now you could see that the myth, we have broken this myth, or actually we are working like a team. Ji, please. Acha, Amreen, I have a question from you. Quick question. Saima, hold on. Zara, thoda sa introduction complete ho jaye, then I'll be coming to the questions. My name is Dr. Hasan Iqbal, and I am fresh graduate from Avicenna Medical College and working here. Thank you so much. Assalamu alaikum. I am Dr. Bilal Afzal. I am graduated from FMS College of Medicine, and I am working in telemedicine helpline in University of Alexandria with Dr. Amreen Iqbal. It's a wonderful experience to work with such a world-renowned psychologist. Thank you so much. Ji, please, quickly. Yes, assalamu alaikum. My name is Dr. Farhad. I'm a family medicine specialist. I'm here as a shift in charge. And alhamdulillah, I'm here to support the global issue right now. And that's it. Thank you so much. Thank you. Quickly, main aapko ek aur cheez thoda sa zara brief kar dun, so that you should know. A lot of people say के जी अगर क्वारंटाइन के अंदर हम लोगों ने काम करना है, ये अभी जी आज मैं आई एम इन माई कैजुअल ड्रेसिंग क्योंकि मैं अभी ड्यूटी पे नहीं हूँ, और हम बिल्कुल अपनी जो है वो इधर अपने सेल के अंदर काम कर रहे हैं जो कि टोटली जो है वो डिसइंफेक्टेड एरिया है। इसके अलावा यू कुड सी कि इन्होंने हमें ये किट्स प्रोवाइड की हुई है, सो दैट इफ वी नीड टू हैव अ कॉन्टैक्ट इन द क्वारंटाइन सेल्स डायरेक्टली विद द पेशेंट्स, तो हमें इन्होंने किट्स प्रोवाइड की हुई है, और इन्होंने डिसइंफेक्टेड एंट्रेंस के अंदर जो है वो इन्होंने सेल्स भी बनाए हुए हैं जो बकायदा जितना उनके लिमिटेड रिसोर्सेज के मुताबिक, बिकॉज सम ऑफ द पीपल दे वर सेइंग मी कि व्हेन यू गो टू द क्वारंटाइन तो व्हाई यू आर नॉट, तो मैं बताना चाहती हूँ कि आई ऑलवेज गेट जो स्टैंडर्डाइज उसका जो पैटर्न है उसमें किट पहन के तो हम जाते हैं। और अगर मैं क्विकली आपको ये दिखा दूँ, ये जी इनका डिसइंफेक्शन टनल इनका आप देख सकते हैं, ये डिसइंफेक्शन टनल है, यहाँ से होकर हम सब लोग जो है वो एंटर होते हैं, और इसके अलावा हमें जो है वो उन्होंने सैनिटाइजर्स और हर चीज जो है वो दी हुई है। जी नाउ इट्स ओवर फ्रॉम माय साइड, आई वुड लाइक टू हैव वेरी क्विक वन और टू क्वेश्चंस एंड देन आई विल रिक्वेस्ट टू लीव दिस पैनल डिस्कशन। अच्छा, आई वाज इंटरेस्टेड इन नोइंग बिकॉज़ साइकोलॉजिस्ट आर वर्किंग 24/7. What kind of problems people are reporting? Why they are contacting this service? Like, what are the major problems they are coming up? Sorry, थोड़ा सा साइमा जरा please ऊंचा बोलो, थोड़ा सा signals का issue हो रहा है। मैं तो मैं ये कह रही हूँ कि किस तरह के problems ज़्यादातर लोग report कर रहे हैं? अच्छा हाँ साइमा, वेरी गुड क्वेश्चन। जो मोस्टली इनिशियली जब साइकोलॉजिकल कंसल्टेशन वाजंट अ पार्ट ऑफ दिस प्रोजेक्ट टेलीमेडिसिन, तो मुझे जो द वाइस चांसलर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी रिपोर्टेड मी इन द मीटिंग के 80% कॉल्स जो आ रही हैं दे आर रिलेटेड टू द साइकोलॉजिकल असिस्टेंस, तो इस वजह से जो है, और उसमें
पैनिक फीलिंग्स बहुत ज्यादा आ रही हैं और उसमें नींद के इंसोमनिया के इश्यू स्लीप डिसऑर्डर जो है वो बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहा है और पैनिक की फीलिंग्स और एंजाइटी की. डिप्रेशन की अभी नहीं है. डिप्रेशन की जो मैंने एक्चुअली देखा है, जो मैंने एक दो दिन क्वारंटाइन सेल्स के अंदर काम किया पेशेंट्स के साथ, उनमें डिप्रेशन ज्यादा है. मोर होपलेसनेस उनमें है, थोड़ा सा जरा जिसको कहते हैं कि लो मूड्स की तरफ है. लेकिन जो कॉल्स रिसीव हो रही हैं हमें इधर द वांस जो के घर में हैं, अगर उन्हें कोई फ्लू नजले की भी शिकायत है तो वो ऑब्वियसली अलहदा रह रहे हैं, तो उनमें ज्यादा एंग्जाइटी है, पैनिक है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है बहुत ज्यादा जो मैं देख रही हूँ. और नींद के तो आम मेरा ख्याल आप में से भी बहुत से लोग जो है वो स्लीप रिलेटेड इश्यूज जो है वो फेस कर रहे होंगे. तो ये These are the major symptoms. जो हमारा स्केल है वो 7 आइटम्स के ऊपर जो है जो WHO ने सबके लिए जो है वो दिया है, उसको हमने अडेप्ट किया है पंजाबी में और उर्दू में. विद द 27 हम लोग थे जिसकी हमने बैक टू बैक ट्रांसलेशन की है, उसका इंटर जज रिलायबिलिटी एनालिसिस किया है और फिर उसके बाद अब हम उसको यूज कर रहे हैं. और उसमें हमने अदर सिम्टम्स का भी कॉलम डाला है जस्ट टू सी कि क्या कोई इसके अलावा भी सिम्टम्स हैं जो कि हमारे कल्चर में रिपोर्ट हो रही है और बाकी जगह नहीं, तो वो एक क्रॉस कल्चरल हमें एनालिसिस भी मिल जाएगा. जी प्लीज. अच्छा, मेरा एक चीज आपसे, एक चीज मुझे पूछनी थी. इट्स जस्ट दिस केम इन माय माइंड सडनली. आई थिंक बहुत सारे लोग सुनने वाले देखने वाले भी दे माइट बी रियली ईगर टू ज्वाइन योर टीम. आई थिंक अगर आप प्रोसीजर थोड़ा सा बता देंगी तो फॉर अ जनरल पब्लिक इट वुड बी रियली रियली ग्रेट. थैंक यू सो मच फॉर एडिंग दिस इंफॉर्मेशन. मैं भूल गई थी, हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म है बाकायदा. उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म उसका लिंक है, उसका लिंक मैं जो है वो मुस्तफ़ा के साथ जो है वो शेयर कर दूंगी. वैसे वो UHS की वेबसाइट पे भी है, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की वेबसाइट के ऊपर भी वो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है. उसको पहले कम्प्लीट करना होगा. अगर तो वो सारी जो हमारी जो रिक्वायर्ड जो प्री रिक्विजिट्स जो है फॉर द इंटर्नीज के लिए और जिन्होंने वॉलंटियर करना, अगर उसको क्राइटेरिया मीट करते हैं तो फिर हम उनको रजिस्टर्ड करते हैं. उसके बाद उनकी ट्रेनिंग क्विक बेसिस के ऊपर करते हैं. चूंकि इस क्राइसिस इंटरवेंशन इस पूरी टीम की मैंने जी इनिशियली हमारे पास 20 थे, नेक्स्ट है मेरे पास 30 थे, तो मुझे 2 दिन लगे इनकी क्राइसिस इंटरवेंशन के ऊपर जो है और इनको रेलेवेंट मटेरियल दिया या पढ़ कर आए इन्होंने के साथ. तो वो थोड़ा सा जो है वो मुझे अभी थोड़ा सा जरा टाइम लग रहा है बिकॉज इसके 45 सेंटर्स पूरे पंजाब में बने हैं, लाहौर के अंदर 21 सेंटर्स एंड ऑल देम दे आर being made in the hospitals ke andar jo hai wo unhone sath associate karke. to I think main thodi si sirf mujhe zara ek do din aur chahiye, iska module bhi bana rahi hu aur plus iska hum koshish kar rahe hain ki psychological help ka hame separate number mil jaye. abhi mushkil isliye ho rahi hai ki iske 6 landline numbers hain jo government of punjab ne diye hain hame aur 2 mobile numbers hain, lekin wo mixed calls aa rahi hain. us pe ration ki calls bhi aa rahi hain, us pe skin se related aur dusre bhi aa rahi hain, to wo thoda sa time waste ho jata hai. to maine inse request kiya ki agar hame ek landline नंबर और एक मोबाइल नंबर सिर्फ साइकोलॉजिकल असिस्टेंट के लिए दे दे, तो मैं फिर उसकी शाउट आउट बना के और उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो अपलोड कर दूंगी वेबसाइट के ऊपर. जी बेहतरीन बेहतरीन, थैंक यू सो मच. जी होपफुली इट्स ओवर फ्रॉम माय साइड. जी कैन आई गेट एन एक्सक्यूज नाउ? मे आई गेट एन एक्सक्यूज नाउ? जी, जरूर जरूर, ठीक है. थैंक यू वेरी मच फॉर एडिंग सच अ वंडरफुल सेशन. आप बहुत जबरदस्त, बहुत अच्छा लगा कि आपने बहुत फ्रूटफुल डिस्कशन की और थैंक यू वेरी मच. अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे. अमरीन, जज़ाकअल्लाह. आमीन आमीन. हमारे एक पैनल के अलावा थैंक यू सो मच फॉर ऑल द लवली फेसेस. सारे ही ऑलमोस्ट मेरे जानने वाले हैं, बहुत प्यारे आप सब लोग हैं. अमरीन लव्स यू ऑल. खासतौर पर साइमा भी हैं, इजाज मेरे बड़े प्यारे मेरे दिल के करीब है, मेरे दोस्त आतिफ भी हैं. आपने लिपस्टिक बड़ी प्यारी लगाई हुई है, मैं आपकी लिपस्टिक देख रहा हूँ बड़ी देर से, लगता है तैयार हो गया. और आप कह रही है मैं कैजुअल में हूँ, आप कैजुअल नहीं है. थैंक यू वेरी मच अमरीन, लवली. इजाज आज मेरा ऑफ डे है. एनीहाउ थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू, लव यू ऑल. इंशाल्लाह आई विल जॉइन यू इन अ व्हाइल. अगर मेरी मीटिंग जल्दी खत्म होगी तो आई विल जॉइन यू गाइस. अल्लाह हाफिज. अल्लाह निगेबान. अल्लाह हाफिज. जी अल्लाह. जी हसन साहब आप हमारे साथ हैं? हेलो आ रही है? हेलो
गुलाम साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है आपकी आवाज आ रही है। जी जी आलिया आप कंटिन्यू करें। आसमा आप कोई क्वेश्चन करना चाह रही थी आलिया से, प्लीज। कैन यू हियर मी? यस। नहीं, इट वाज नॉट अ क्वेश्चन, वेल आई वाज जस्ट ट्राइंग टू ऐड इट टू इट कि जैसे हसन ने क्वेश्चन किया दैट मतलब जो लेऑफ्स होती हैं और जो लोग काम कर रहे हैं और उनको बड़ी इनसिक्योरिटी हो जाती है कि वी डोंट नो, मतलब मे बी इट वुड बी आर नेक्स्ट इट वुड बी अस, इट नेक्स्ट इट वुड बी मी, तो दे गेट सो इनसिक्योर। तो उस इनसिक्योरिटी को एक मेरे अदना सा सोल्यूशन ये है कि नाउ द ट्रेंड इज देयर दैट पीपल द ऑर्गेनाइजेशन हैव स्टार्टेड वर्किंग ऑन एम्प्लॉय वेलबींग, so they are going to run some mental health programs, some psychological well-being programs, because well-being is of four types. Number one is physical well-being, then financial well-being, then it is your psychological well-being, and then it is social well-being. तो हमें उनसे देखना पड़ेगा, आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, उनसे बात करके उनके साथ काउंसलिंग सेशन रन करना पड़ेगा, उनको देखना पड़ेगा which component are they have no well-being. It could be psychological, it could be in this scenario it must be psychological no well-being, jisko hame behtar banane ke liye definitely we have to have a cup to energy and try to think to change their mindset about getting it out from negativity towards positivity. I agree with you. ये बहुत essential है. That is why I said कि आप जो भी communication उनसे करना है, चाहे वो jobs के बारे में है, चाहे वो उनकी well-being के बारे में है, physical, mental, उनके जो खदशात हैं, उनको then and there answer करना है, take up करना है. And once they are back in the offices, operations में तो बीइंग एचआर एंड बीइंग हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स जो है उनका भी ये रोल बनता है कि जहाँ जरूरत है वन टू वन वन ऑन वन काउंसलिंग करें, कोचिंग करें, बस आप उनको ऐसे इस वहमात में घिरा हुआ छोड़ नहीं सकते, दैट्स नॉट जस्टिफाइड विद देम। और इनकेस अगर लोगों को आपको कंपनीज को बारहा उसको ले ऑफ करना भी पड़ता है ड्यू टू वॉट एवर रीजंस, इवन देन टेकिंग केयर ऑफ देम, चाहे वो सोशली हो, मॉरली हो, फाइनेंशियली भी हो, मे बी आप उनको अपने पास रख के फाइनेंशियली टेक केयर नहीं कर सकते, वंस यू ले ऑफ यू स्टिल रिमेन इन कॉन्टैक्ट विद देम, वो भी काफी हद तक इस कोविड की जो पोस्ट इम्पैक्ट्स हैं ओपनिंग के बाद के, उनको भी काफी हद तक रिजॉल्व कर सकती हैं कंपनी बीइंग इन एचआर रोल हमारा इस मामले में और क्रिटिकल हो जाता है कि हम क्या स्ट्रैटेजीज क्या इंटरवेंशंस फॉरवर्ड करते हैं एंगेजमेंट और यू नो मोटिवेशन की, कीपिंग देम ऑन द राइट ट्रैक, किसी को साइकोलॉजिकल सर्विसेज की जरूरत है उनको कहाँ रेफर कर सकते हैं, सेशंस किस तरह कंडक्ट कर सकते हैं ऑनलाइन, सो लॉट ऑफ थिंग्स कैन बी डन फॉर द पीपल। दैट्स ग्रेट आलिया, दैट्स ग्रेट, थैंक यू वेरी मच एडिंग सच अ ग्रेट कमेंट्स। अच्छा अब नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो आतिफ सिद्दीकी साहब से बात करेंगे। आतिफ साहब मुझे ये बताइए कि आज कल जी आतिफ साहब आपको आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है मुझे आपकी आवाज। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि क्योंकि आप एक बैंकर हैं और आप डेली बेसिस पे जॉब पर जा रहे हैं, तो आप पहले ये बताएं कि जो बैंकर्स हैं वो कोविड 19 के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सोच रहे हैं, किस तरह से है, उनके जहन में क्या चल रहा है? जी हसन, मोस्टली जो लोग हैं यहाँ पर जो क्वारंटाइन में गए हुए हैं वो अपने घर में आइसोलेटेड हुए हुए हैं, लेकिन बैंकर्स जो है उनकी डेली लाइफ जो उनकी ऑफिशियल रूटीन है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन व्हेन दे गेट बैक टू देयर होम्स तो उनको जो है क्वारंटाइन में जाना पड़ता है। वो मेंटली तौर पर वो बहुत ज्यादा स्ट्रेस में आए हुए हैं, बस उनकी अपनी ऑफिशियल लाइफ में किसी भी किस्म की कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिली है, वो अभी तक फ्रंट एंड पर हैं। और मोस्टली लोग जो बात करते हैं हमारे पैरामेडिकल स्टाफ की, डॉक्टर्स की, हमारे आर्म फोर्स की, तो मैं यहाँ पे एड ऑन करना चाहूंगा कि हमें सलूट अपने बैंकर्स को भी करना चाहिए कि वो डेली बेसिस पे जो वो पब्लिक से डील कर रहे होते हैं और उनकी लाइफ में इसको लेके बहुत ज्यादा स्ट्रेस है, जिसकी वजह से उनकी जो बिहेवियर्स जो है वो डे बाई डे चेंज हो रहा है और वो समटाइम्स जो है वो उससे एक्सट्रैक्ट करके जा रहे हैं। और मोस्ट ऑफ द जो हमारे बैंकर्स हैं उनकी लाइफ में क्वारंटाइन से ज्यादा जो है ये जो पब्लिक डीलिंग है उसका खौफ है। पीपल इज़ी नो दैट कि किस तरीके से ये
पेनिट्रेट हो रहे हैं, टच तरीके से आ रहे हैं, तो वो उसको भी सेफ गार्ड कर रहे हैं और बहुत इफेक्टिवली अपनी ड्यूटी को भी बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दोबारा एड ऑन करना चाहूंगा कि हमारे बैंकर्स भी जो है वो फ्रंट लाइन पे खड़े हैं और हमें इनको मस्ट अप्रिशिएट और सलूट करना चाहिए। जबरदस्त। अच्छा मुझे ये बताएं कि किस तरह से आप समझते हैं बीइंग बैंकर कि हम इस सिचुएशन को पॉजिटिवली देख सकते हैं, और आपको पता है कि हमारा जो लॉकडाउन है वो फिजिकली है, वो मेंटली तो नहीं है, लेकिन लोग अपने जहन पे इसको सवार करके बैठे हुए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इसको किस तरह पॉजिटिवली देखा जा सकता है? देखिए, जो भी मैंने सेमिनार इसके अटेंड किए हैं वहां पर सिर्फ एक ही बात की गई है कि आपने सोशल डिस्टेंस जो है फिजिकली वो क्रिएट करना है। कहीं पर भी ये बात नहीं की गई कि आपने किसी से जो है फोन पे बात नहीं करनी, कहीं पर भी बात नहीं की गई कि आपने किसी की एम्पैथी नहीं करनी, किसी की फीलिंग्स के साथ आपने अपने आप को ज्वाइन नहीं करना। मोस्ट ऑफ द टाइम ये हो रहा है कि लोग जो है वो रिजेक्शन के एलिमेंट पे चले गए, वो ना किसी से देखना चाह रहे हैं, किसी से मिलना नहीं चाह रहे। तो सबसे पहले इस मिथ को खत्म करना पड़ेगा कि आप सिर्फ फिजिकल डिस्टेंस रखें, बाकी सोशल डिस्टेंस है जो आपकी अपनी कनेक्टिविटी का डिस्टेंस है, जो आपकी मोहब्बत का डिस्टेंस है, जो प्यार का डिस्टेंस है, इसको कमी ना होने दे। क्योंकि क्वारंटाइन जो है उसके बहुत से लोग नेगेटिव की बात करते हैं, लेकिन मैं इसके कुछ पॉजिटिव एलिमेंट आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आई वुड लाइक कि जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं या जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनको पता चले कि ये इट्स अ बेटर टाइम है टू अंडरस्टैंड योर सेल्फ, टू अंडरस्टैंड योर सिबलिंग्स, टू अंडरस्टैंड योर फैमिली एंड टू रिजॉल्व योर फैमिली मेंबर्स इश्यूज इन अ इफेक्टिव वे। देखिए, अगर आप सिर्फ अपने जहन में इस बात को लेके बैठे रहेंगे जी मैं क्वारंटाइन में हूँ, ये बीमारी मुझे लग जाएगी या मैं बाहर नहीं जाऊंगा, तो आप डे बाय डे खुद अपने आप को मेंटली और फिजिकली ड्रेन करते रहेंगे। इट्स रादर गुड टू कनेक्ट योर सेल्फ, इट्स रादर बी गुड टू कनेक्ट योर सिबलिंग्स, इट्स रादर बी गुड टू कनेक्ट योर रिलेटिव्स, उनसे आप बात कर सकते हैं। ऐसे इश्यूज होते हैं जो हम सैटरडे संडे पे छोड़ देते हैं लेकिन वो अनअटेंडेड रह जाते हैं, लेकिन वी हैव अ प्लेंटी ऑफ टाइम। असल बात ये हो रही है कि आप इस टाइम को यूटिलाइज कैसे करते हैं, आप इस टाइम को कंज्यूम कैसे करते हैं, ये इस टाइम आपके लिए इफेक्टिव कैसे हो सकता है। सिर्फ इसको बात को जहन में रखिए कि रोते रहें जी अब हम नहीं कर सकते, अब क्या होगा, मैं ले ऑफ पे चला जाऊंगा, सारी दुनिया खत्म हो गई है, ये पता नहीं कब तक चलेगा। रादर बी गुड, टेक पॉजिटिव ब्रीथ एंड गिव पॉजिटिव वाइब्स टू अदर, बिकॉज इफ यू थॉट दैट कि दीज आर द थिंग्स व्हिच किल्स यू, तो आप सबको किल करती है। बट अगर आपके माइंड में पता चल गया कि मैं इस टाइम को पॉजिटिव कैसे कर सकता हूँ, छोटे छोटे टारगेट्स अपने आप को दें, छोटे छोटे टारगेट्स अपनी फैमिली मेंबर्स को दें और उसमें ज्वाइंट वेंचर पे काम करें, ये देखिए ये बहुत अच्छे तरीके से ये टाइम गुजर जाएगा, बहुत खूबसूरती से टाइम गुजर जाएगा। रादर के इस पे रोते रहना कि जी अब क्या होगा। और जहां तक बात है अपने रिलेशनशिप के हवाले से, ये बहुत परफेक्ट टाइम है, आप जितना अपना रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। बहुत से रिग्रेट्स, बहुत से इश्यूज हुए होते हैं हमारे फैमिली के दरमियान, आप बैठ के बहुत अच्छे तरीके से बात कर सकते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि कोरोना बहुत सी प्रॉब्लम्स को लेकर आया है, बट हम उस प्रॉब्लम्स को कन्वर्ट करते हैं पॉजिटिव एलिमेंट पे, तो वी हैव अ लॉट ऑफ चांस टू रीड अवरसेल्फ एंड वी हैव अ लॉट ऑफ चांस टू रीबीट अवरसेल्फ। एग्रीड, एग्रीड, जबरदस्त। अच्छा मैं इसमें ऐड करूं, मैं एक आर्टिकल पढ़ा था, उस आर्टिकल में लिखा हुआ था कि किस तरह से हम मेंटल अपनी जो हेल्थ है उसको बेहतर कर सकते हैं। देखिये बहुत सारे दो तरीके हैं, बिल्कुल आतिफ ठीक है, या तो हम रोते रहें या फिर हम इसको एक्सेप्ट करें और हम इसे फेस करें। देखिए अभी आफ्टर कोरोना क्या सिचुएशन होने वाली है, अब क्या सिचुएशन होने वाली है, इकोनॉमी हमारी किस तरह से जाती है, कोई हमें आइडिया नहीं है। मैं इसको रिलेट करूंगा कि आप देखें, जब जापान के ऊपर यूएस ने एटम बम गिराया था, तो जापान की जो इकोनॉमी थी वो बहुत बेहतर थी, लेकिन एटम बम गिरने के बाद उनकी इकोनॉमी में एकदम डिप आ गया था। तो जापान के पास इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो इस अमेरिका से बदला ले सकते, लेकिन उन्होंने बदला लिया। उन्होंने बदला किस तरह से लिया, उन्होंने मेहनत की। उनके टेक्सटाइल में लोगों ने जब भी वो काम करते तो वो ये कहते कि हाँ हम अमेरिका से बदला लेंगे, लेकिन बदला हम मेहनत के साथ लेंगे। देखिये वो जंग जीत के उन्होंने अपनी इकोनॉमी दोबारा खड़ी कर ली। आज जो हमारे सामने हमारा जो दुश्मन है ना वो कोरोना है, और कोरोना जो है वो अननोन है, वो हमारा दुश्मन ऐसे है, मतलब उस हमें पता भी नहीं। तो आज हमने ये फैसला करना है और आज हमने ये डिसीजन लेना है कि हमने उसको फेस करना है। और मैं बड़ा पूरी उम्मीद हूँ आतिफ जिस तरह बिल्कुल बता रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला विद द पॉजिटिविटी हम इंशाल्लाह ताला इसको ठीक कर लेंगे। चले आप नेक्स्ट, हम अपने पैनलिस्ट की तरफ पढ़ते हैं। आसमा, आसमा आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो
जी आसमा आवाज आ रही है आपको? आसमा उमर जी जी आई कैन हियर यू जी जी मैं आई कैन हियर यू सर। अच्छा आसपा मुझे ये बताइए कि व्हाट इफ समवन इज फीलिंग एंशियस और स्ट्रेस रिलेटेड टू कोविड 19? थैंक यू फॉर सच अ गुड क्वेश्चन। आई वुड से कि ये जो टॉपिक है साइकोलॉजिकल एंड बिहेवियरल इंपैक्ट इट इज वेरी और इस टॉपिक पर नजर रखते हुए सब करना है इसके साइकोलॉजिकल इंपैक्ट क्या है और बिहेवियरल इंपैक्ट क्या है। जैसे कि हसन आपने क्वेश्चन किया कि ये स्ट्रेस है एंजाइटी है सो दीज साइकोलॉजिकल इंपैक्ट्स जो हम लोगों में आ रहे हैं दोज आर फीलिंग ऑफ फियर इनसिक्योरिटी अनसर्टेनिटी स्ट्रेस लोनलीनेस बोर्डम सो ये दीज आर ऑल दी साइकोलॉजिकल इंपैक्ट्स एंड वी आर व्हेन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट बिहेवियरल इंपैक्ट्स तो बिहेवियरल इंपैक्ट्स में क्या चीजें हैं ड्यू टू दीज साइकोलॉजिकल इंपैक्ट्स हम लोग का ऑब्वियसली बिहेवियर इज गोइंग टू गेट इफेक्टेड और बिहेवियर में हम लोग क्या कर रहे हैं वी आर प्रोक्रेस्टिनेटिंग बिकॉज वी आर नॉट यूज्ड टू वर्क फ्रॉम होम और हम लोग जो है वो वी आर फाइंडिंग इट वेरी डिफिकल्ट टू मेक अप आवर रूटीन्स टू गेट अप अर्ली द वे यू यूज्ड टू गो टू ऑफिस टू ड्रेस अप अकॉर्डिंगली and to have meals on time but as far as we have to do it from home so we procrastinate ki kya zarurat hai taiyar hone ki ghar se hi to kaam karna hai hame kisne dekhna hai to main aapko ye baat batana chahti hu ki ye bahut bahut zaruri hai regardless aap ghar se kaam kar rahe hain but you have to have in the attire अगर आप प्रॉपरली अपने उस फॉर्म में नहीं होंगे वो प्रॉपर ड्रेस अप नहीं होंगे कि आप किस चीज के लिए आप क्या काम करने जा रहे हैं तो आपका माइंड जो है वो उसके अकॉर्डिंगली वर्क नहीं करेगा और आप लेथार्जिक फील करेंगे सो एक टिप तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि रिगार्डलेस यू आर वर्किंग फ्रॉम होम रिगार्डलेस नोबडी इज लुकिंग एट यू और यू मे हैव वर्चुअल मीटिंग्स तो आप अपने आप को बिल्कुल फिट रखें अपने आप को अपनी अपेयरेंस को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दें और आप ये देखें बिहेवियर इंपैक्ट ये आ रहा है कि हम कॉन्सेंट्रेशन लूज कर रहे हैं हम अपना फोकस लूज कर रहे हैं कामों की तरफ फिर हमें स्लीपलेसनेस इश्यूज आ रहे हैं हम लोग उस तरह की स्लीप जो है जो कोविड 19 से पहले की थी वी आर अनेबल टू हैव दैट काइंड ऑफ साउंड स्लीप ड्यू टू फियर इन आवर माइंड के हम नेक्स्ट डे वी डोंट नो आर वी गोइंग टू बी यू नो विक्टिम ऑफ कोविड 19 और नॉट सो हमारे बिहेवियर्स में इस तरह से बहुत तब्दीली आ रही है हमारे फूड इनटेक में चेंजेस आ रहे हैं हमारे ईटिंग हैबिट्स चेंज हो रही हैं तो दीज आर द बिहेवियरल इम्पैक्ट्स वी आर हैविंग तो लेट्स गोइंग बैक टू द टॉपिक अगेन दैट साइकोलॉजिकल एंड बिहेवियरल इम्पैक्ट्स हाउ टू ओवरकम दैट तो इनको ओवरकम करने के लिए जैसा कि मैंने एक इम्पॉर्टेंट बात अभी आपसे शेयर की कि यू हैव टू फॉलो द रूटीन्स रूटीन्स के साथ यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर अटायर द वे यू आर वर्किंग अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आप एक्सरसाइज की अटायर लें और अगर आप रूटीन में अपनी रूटीन मेकअप करने का मतलब ये है कि यू हैव टू गेट अप फ्रॉम बेड रिगार्डलेस आप नहीं जा रहे हैं आपके बच्चे भी घर पे हैं दे आर वर्किंग फ्रॉम होम एज वेल तो आप अपनी रूटीन मेंटेन करें आप सुबह के वक्त उठें एक्सरसाइज करें टेक अ हेल्दी ब्रेकफास्ट हेल्प इन डोमेस्टिक शोर्स विद योर स्पाउस और फिर इसके अलावा आप लोग ये बहुत ज़रूरी है कि आप रूटीन्स को मेनटेन करते हुए आप टीवी जो है न्यूज़ जो है वो चैनल वो कम से कम देखें बिकॉज द मोर यू गोइंग टू वॉच सच यू नो कोविड 19 न्यूज़ ऑन द टीवी डेफिनेटली इट इज़ गोइंग टू इफेक्ट ऑन योर माइंड एंड योर एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस इट्स एज कंटेजियस एज कोविड 19 तो आपकी वो दैट इज़ गोइंग टू इंक्रीज एंड अल्टीमेटली यू विल फील डिप्रेस एंड अपसेट एंड सैड सो इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको डेली बेसिस पे देखनी है और अपने आप को अपने खुद पॉजिटिव रखना है यू मे हैव अगर आप लो फील कर रहे हो तो अपनी एंग्जाइटी और स्ट्रेस को कम करने के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कर लीजिए विच इज़ सो ईजी यू जस्ट गूगल इट हाउ टू डू डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज दैट इज़ रियली गोइंग टू हेल्प यू सिट कामली आप और डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें आप मेडिटेट करें आप योगा कर सकते हैं एंड दिस इज द टाइम व्हेन यू कैन स्पेंड ऑन योरसेल्फ आई बिलीव सो
otherwise before COVID-19 you don't have time for yourself. You were in a roller coaster. Every time you get up, you get ready for the office, you send kids to school, aur har waqt aap ek roller coaster mein phanse hote hain. But now if you are working at home, if you are working from home and you are comfortable, to aap apne pe tawajjuh dein, apni mental health aur physical health pe tawajjuh dein, aur aap ye dimag se nikal dein ki hum log COVID-19 hai, quarantine hai, ye sab cheeze hai. You start thinking positively, and believe you me, doing such exercises, meditation, deep breathing, yoga, and make up your routines and involve with your family. Jaise Atif ne kaha ki this is the time to work on your relationships. So this is the time where you can talk to your family members and spend ample time with them, help them in doing domestic chores. तो इससे आपका रिलेशनशिप बेहतर होगा. यू विल फाइंड टाइम टू स्माइल, टू एक्सचेंज स्माइल्स विद ईच अदर. और डेफिनेटली दीज आर द एक्सरसाइजेस जो कि आपने खुद एक एफर्ट करनी है, और उससे आपका स्ट्रेस और एंजाइटी डेफिनेटली रिड्यूस होगा. थैंक यू वेरी मच. जज़ाकअल्लाह आसमा मोहम्मद. थैंक यू. बहुत ज़बरदस्त, आपने बहुत ही फिट किस्म के कॉमेंट्स दिए. जज़ाकअल्लाह. अच्छा साइमा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? साइमा, अच्छा मुझे ये बताएं कि आजकल ड्यू टू कोरोना, आपको बताएं कि एक बंदा बीमार हो गया तो दूसरे को उसके पास कींक भी आए तो शायद उसको ये लगता है कि यार मैं भी ना कहीं बीमार हो जाऊं, या ये मुझे भी ना लग जाए, कुछ प्रॉब्लम ऐसे ना हो जाए. तो ड्यू टू कोरोना फियर ऑफ गेटिंग सिक, ये किस तरह से जो है मतलब खत्म किया जाए, इसको किस तरह आप एड्रेस करती हैं साइमा? बिल्कुल सही है. मैं आपके जवाब की तरफ आती हूँ. मेरे जो पिछले क्वेश्चन आपने दिया है, साइकोलॉजिकल आपने पूछा कि अगर एंग्जायटी और स्ट्रेस है और ये फियर के लिए, तो अभी खुद ही रीजन जस्टिफाई कर दिया. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट हम रीजन किसी भी साइंस का जो गोल है, किसी भी डिसिप्लिन का या फिर साइकोलॉजी का, वो है प्रेडिक्शन एंड कंट्रोल. इफ वी कैन प्रेडिक्ट तो वी कैन डेफिनेटली कंट्रोल एनी सॉर्ट ऑफ बिहेवियर. अगर आप बात कर रहे हैं एंजाइटी स्ट्रेस की, तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू फाइंड आउट वेयर द एंजाइटी स्ट्रेस और वॉट एवर द फियर और रेस्टलेसनेस और होपलेसनेस इज, वेयर इट इज कमिंग फ्रॉम. और हमने कल भी शायद मैंने कुछ मेंशन किया था कि रीजन को फाइंड आउट करने के लिए आपने वन शू कैन नॉट फिट ऑल. एक बंदा जिसको ले ऑफ कर लिया, जॉब चली गई, इतने सारे हमने बात की कि उसका बिल्कुल रोजगार बंद हो गया, उसकी रोटी रोजी बंद हो गई. आप उसको ये नहीं कह सकते कि बट आई फील पॉजिटिव, ओ सब अच्छा हो जाएगा ना. यू नीड टू गेट डिफरेंट साइकोलॉजिकल थेरेप्यूटिक टेक्निक्स फॉर ईच काइंड ऑफ अ प्रॉब्लम एंड द सोर्स वेयर इट इज कमिंग फ्रॉम, व्हाट आर द रिस्क फैक्टर्स एंड हाउ वी कैन हैंडल देम. और मैंने कल भी बात की थी कि हमारे चार तरह के लोग हैं. एक वो लोग ग्रुप है जो के हु लॉस्ट देयर जॉब्स एंड हु हैव फियर एंड एंजाइटीज एंड स्ट्रेस एंड काइंड ऑफ डिप्रेशन एज वेल, बिकॉज दे नो दैट दे गोना लूज देयर जॉब और दे ऑलरेडी आर सफरिंग एंड दे ऑलरेडी आर गोइंग थ्रू फाइनेंशियल क्राइसिस एंड दे आर द ब्रेड अर्नर्स. दैट्स अ रियल चैलेंज फॉर देम एंड वी हैव टू डील देम सीरियसली यूजिंग रियल साइकोलॉजिकल कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपीज to handle them. Then the second type is ki jo log ghar mein baithe hue hain, unki jobs secure hain but they have nothing to do. Aur is tarah ke logon mein jaisa aap keh rahe hain ki fear aa gaya ki mujhe na ho jaye corona, maybe not, it's a natural thing. Kyunki aapke jab itna zyada aapne hype create kar di corona ki, and it is real actually, it is not some exaggerated but it is real. Isko cope karne ke liye aapki techniques strategies bilkul different hongi. तीसरी तरह के ग्रुप के लोग वो हैं जिनकी जॉब्स भी हैं और वो ऑनलाइन काम भी कर रहे हैं. उनके चैलेंजेस डिफरेंट हैं क्योंकि दे आर टोटली इनटू डिफरेंट एनवायरनमेंट, दे आर टोटली इनटू डिफरेंट वर्ल्ड बिकॉज दे वर वर्किंग फ्रॉम ऑफिसेस. नाउ दे हैव स्विच्ड टू द वर्चुअल वर्ल्ड, डिजिटल वर्ल्ड, व्हिच इज क्वाइट चैलेंजिंग फॉर सम ऑफ देम बिकॉज ऑफ द लॉट ऑफ इश्यूज आई विल टॉक नॉट टॉक अबाउट. और चौथा जो इधर हमारे जो बैंकर भी बैठे हुए हैं और हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं और हमारे वो लोग जो कि इतने सीरियस कंडीशंस के बावजूद जॉब्स पे जा रहे हैं, दे आर एक्सपोज्ड टू एंड दे हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ फियर्स, दे हैव डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइटी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल
We need to know the source where the anxiety and stress or frustration or depression is coming from, because knowing the risk factor will target the psychologist to be very targeted with that person and to handle it. अब जो आपने बात की है कि fear मुझे ना हो जाए, तो इसमें ये है कि knowledge जो है वो बहुत important है. I'm a risk literacy specialist and I know कि risks कैसे communicate करने हैं. So अगर आपको खौफ है कि मुझे कोरोना ना हो जाए, तो I will definitely argue with you कि आपको flu होने के chances कितने हैं. कितने लोग रोज एवरी डे जस्ट बिकॉज ऑफ द हेपेटाइटिस डेथ्स होती है पाकिस्तान में. आपको पता है 500 to 600 डेथ्स एवरी डे इन पाकिस्तान जस्ट बिकॉज ऑफ हेपेटाइटिस इश्यूज. सो आप उनकी प्रोबेबिलिटीज को कंपेयर करें, व्हाट इज द रेट ऑफ कोरोना वायरस, व्हाट इज द प्रेवलेंस रेट, व्हाट इज द रेट ऑफ द डेथ इन पाकिस्तान. इट इज लेस देन पॉइंट, इट्स आई थिंक 0.00 समथिंग लाइक दैट, राइट. So when I communicate to you through a scientific way that these are the charts, having a flu, having a kind of any other problem, influenza, chances are more than, you know, having a coronavirus. So I can, you know, cognitively reframe your mind that yes, the things I can show you, give you more information, give you more knowledge about it, and that will make you feel like confident. Getting affected through corona is a kind of less likely as compared to the other things. And given that if I communicate to you that if you take all the preventive measures that everybody, government and through media, after every hour they are just showing on the media, and if you take the preventive measures, then definitely this risk factor gonna go further down, even the prevalence rate is given, right? So this is how we handle the fears. This is how we handle the apprehensions, by giving them more information, by telling them what is the truth, and then showing them the real picture. That's great, Emma. Thank you very much. Ji, Ijaz Nisar sahab, aapko awaaz aa rahi hai? Ab hamare saath hain. Are you with us? Ji, awaaz aa rahi hai ji, aapki bilkul. Acha, Ijaz Nisar sahab, aap जो टिप्स हैं क्या देंगे कि किस तरह क्या व्हाट कुड बी द बेस्ट सॉल्यूशन टू अवॉइड स्ट्रेस एंड एंजाइटी इन दिस पैनडेमिक, किस तरह से हम जो है वो कर सकते हैं, आप जरा इस पे रोशनी डालें प्लीज. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. पहले तो सबको बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह बड़ी बड़ी खूबसूरत बातें. आखिरी वाले बंदे पे या सेकंड लास्ट बंदे पे ये आता है कि सब कुछ तो कह दिया गया है, पीछे अब क्या रह गया है. तो दो तीन चीजें शेयर करूंगा जी. सबसे पहले तो एक बड़ा ग्रिम और एंजाइटी स्ट्रेस डिप्रेशन के जब अल्फाज भी बोलते हैं ना, तो बंदा खुद भी उसका विक्टिम हो जाता है. तो मैं एक शेर है जी आपको स्टार्ट करता हूँ कि पीछा अय्याम की तलखी को भी हंस के नासिर, ये नासिर काजमी की गजल का शेर है जी, कि पीछा का अय्याम की तलखी को भी, ये जो क्वारंटाइन की तलखी को भी हंस के नासिर, गम को सहने में भी कुदरत ने मजा रखा है, जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है, संग हर शख्स ने हाथों में रखा है. तो ये आपने आपदा परवीन की याद दिला दी सबको आज. बड़ा ये खूबसूरत मौके की मुनासिबत से आपने बहुत प्यारा, मौके की मुनासिबत से बहुत प्यारा शेर आपने बताया. तो और दूसरी बात ये जी, अब इसकी मैं रेमेडी की तरफ आता हूँ. दो चीजें हैं जी. सबसे पहले तो इसका जो जितनी भी बातें आप करते हैं, पिछले कोई एक महीने से हमने पाकिस्तान में 22 करोड़ डॉक्टर देखे हैं जी. पाकिस्तान की टोटल आबादी से ज्यादा डॉक्टर हैं पाकिस्तान में. तो इतने टोटके सुन लिए हैं, इतने टोटके हमें पता चल गए हैं कि इतने डॉक्टर के हैं. तो कंक्लूड मैंने जितने भी टोटके कोई 22 करोड़ टोटकों को छोड़ा है, जो पाकिस्तान के 22 करोड़ डॉक्टरों ने दिए हैं, तो दो चीजें निकली हैं जी, कंक्लूड किया मैंने जी. दो चीजें. नंबर वन, सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो आज के दौर में आपके पास इसका नंबर वन चीज चाहिए, जितने भी मसले मसाइल हैं, एंग्जाइटी स्ट्रेस डिप्रेशन, नंबर वन वो आपका फेथ का लेवल है. फेथ सबके पास है, लेकिन फेथ का लेवल के किसका लो है या हाई प्रोफाइल अपना फेथ है. तो यकीन की बात है जी, यकीन की कमी है. अगर अल्लाह की जात पे अगर आपको यकीन है, आप अपने आपके साथ अल्लाह के साथ कनेक्टेड हैं, तो ये सारी चीजें आपको ओवरकम करने में बड़ी हेल्प करती हैं. दूसरी चीज जो ईमान के साथ, वो इम्यूनिटी है. ईमान और इम्यून की गेम है जी. अपने आपने डाइट, एक्सरसाइज, जितनी भी बातें बताई आसमान ने, अपना दोस्तों ने,
कि वो सारी इम्यूनिटी के साथ हैं, कि आपकी पॉजिटिव रखेंगे, आप खाना खाएंगे, हैबिट्स को रखेंगे, सुबह जल्दी उठेंगे, शेव करेंगे, अपने कपड़े ड्रेसअप होंगे, ये सारी की सारी चीजें आपको बेसिकली फिजिकली एंड साइकोलॉजिकली आपको इम्यूनिटी को स्ट्रेंथन करती हैं। तो ईमान और इम्यूनिटी की बात है जी। तीसरी बात, ये जो दो नुस्खे हैं, उसके बाद स्टीवन कवी की अक्सर मैं ये हवाला देता हूँ, उसके प्रोएक्टिव हैबिट है जी, सेवन हैबिट्स में वो ये कहता है कि जनाब दो सर्कल बना लें, एक सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है, एक सर्कल ऑफ कंसर्न है, कि क्या चीजें हम तब्दील कर सकते हैं और क्या चीजें तब्दील नहीं कर सकते। जो चीजें तब्दील नहीं कर सकते उसको भी लिख लें, एक छोटी सी एक्टिविटी करें कि जो चीजें तब्दील नहीं कर सकते उस पर अपना टाइम, उसके अपना सोच दिमाग के घोड़े ना दौड़ाएं, मजीद आप फंस जाएंगे। तो जिन चीजों को आप तब्दील कर सकते हैं वो एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है, वो लिखें पूरी एक 1 से 10 तक कि कौन से एरियाज हैं। आप अपना, आप अपने आप को एक्सरसाइज करनी है, आपने अपनी किताब पढ़नी है, आपने अच्छी मूवी देखनी है, आपने दोस्तों को 3-4 दोस्तों को डेली फोन करना है। तो जो भी एक्टिविटी करनी है जो एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस में आती है, आपने उसको राइट डाउन करना है, लिखना है, और उसके बाद आप अपना सारा सारा जो स्टेप्स वाइज आप अपना बनाएंगे अपना डेली का रूटीन, तो आपका जो लेवल ऑफ एंग्जाइटी बहुत नीचे आ जाएगा। आखिरी बात मेरी तरफ से कि सब दोस्तों ने रिक्वेस्ट है कि ये किताब मैं पिछले कोई 20 सालों से मैं लोगों से कह रहा हूँ कि पढ़ें, कि इसी किताब को, इसी किताब के ऊपर स्टीवन कवी ने सेवन हैबिट्स की किताब लिखी थी जो आज पूरी दुनिया में पढ़ी जाती है। वो किताब का नाम है इन सर्च ऑफ ये मैन सर्च ऑफ मीनिंग्स बाय विक्टर फ्रेंकियल की किताब है। ये आपने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जो कंसंट्रेशन कैंप से नाजीज के अंदर एक ऑस्ट्रियन साइकियाट्रिस्ट था उसने लिखी थी, विक्टर ने, उसने ये सारी सफरिंग्स एंड हेल्पलेसनेस पे लिखा जितनी भी बात कर रहे हैं। तो सारे दोस्त उसको पढ़ें, वरना मैंने इसकी पूरी वीडियो भी बना दी है, उसको सुन लें आप, उसके की पॉइंट्स क्या थे। उसने कहा था कि ये जितने भी प्रिजन, इस वक्त क्वारंटाइन का दूसरा नाम प्रिजन भी, हम सारे फिजिकल जिसे कहते हैं प्रिजन में है, लेकिन वो कहता है कि फिजिकली तो आपके बॉडी को आप प्रिजन में रख सकते हैं, लेकिन आपका जो सोल है वो फ्री है, आपका थिंकिंग फ्री है, वो लॉकडाउन नहीं है, आपका इमेजिनेशन, आपकी लर्निंग, आपका आपका जो एक मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स, ये सारे फ्री हैं। तो वो अगर फ्रेंकियल की इस किताब को अगर पढ़ लिया जाए, मेरा ख्याल है उसके अंदर उसने एक बड़ी खूबसूरत बात की है, उसने एक एक थेरेपी ईजाद की थी, बल्कि डिस्कवर किया, तो उसको उसने कोई 50 लाख से ज्यादा लोगों को एंग्जाइटी और डिप्रेशन से निकाला था इस थेरेपी से, उसका नाम था लोगो थेरेपी। लोगो थेरेपी ये होती थी कि उसने लोगों को बताया कि जिंदगी में सबसे कीमती चीज मीनिंग्स होते हैं, मीनिंग ऑफ लाइफ, कि आपका मीनिंग्स ऑफ लाइफ क्या है, चाहे वो वर्क हो, चाहे वो रिलेशनशिप में हो, चाहे आपकी आपके रिश्तों में हो, तो आपके मकसद में हो। तो यहाँ पे जब उसने ये बात बोली कि इस लोगो थेरेपी के जरिए अपनी पर्सनल जो मिशन स्टेटमेंट आप डिस्कवर करते हैं और उसको जो लिव विद दिस मिशन स्टेटमेंट, तो यकीन जाने कि सफरिंग्स कुछ भी नहीं कहते हैं, ये बहुत जबरदस्त थेरेपी है, आई स्ट्रांगली रिकमेंड। और आखिर में कुरान पाक की आयत का मैं एक हवाला दूंगा, यही बात अल्लाह सुबहान तआला ने कुरान पाक में दो जगह फरमाई है कि एक तो ये है कि अल अपना अल्लाह सुबहान तआला फरमाते हैं कि अलसियातुल हसना, यानी कि मेरे नेक बंदे वो होते हैं जब उनको कोई तकलीफ आती है, कोई मुश्किल आती है, कोई नेगेटिविटी आती है, तो उसका नेगेटिव का जवाब वो पॉजिटिव में देते हैं, यानी कि अगर हालात मुश्किल हो, जिंदगी में कोई चैलेंज आ जाए, तो उसको नेगेटिव की बजाय उसका पॉजिटिव रहते हैं। और दूसरी जगह अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं अल उसरी युसरा, यानी कि हर तकलीफ के बाद एक आसानी आती है। तो अगेन ये फेथ ही की बात निकलती है, अगर अल्लाह की जात पे फेथ है तो यही होगा। इसलिए आखिर में मैं ये कहूंगा कि वेन एवर यू हैव प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस जो भी आप कहते हैं, तो जब भी आज नेवर से कि ओ गॉड आई हैव अ प्रॉब्लम, ऑलवेज से ओ प्रॉब्लम आई हैव अ बिग गॉड। थैंक यू वेरी मच। अभी तक चल रहे हैं यहां पे, ये 10-15 सेकंड का पीछे। थैंक यू जी। थैंक यू इजाज साहब, थैंक यू वेरी मच, और अच्छा लगा आप आपके डिस्कशन से। अच्छा बिलाल अयूब की तरफ मैं जाऊंगा। बिलाल आपको आवाज आ रही है, अर यू विद अस? तो प्लीज जरा उसके बारे में बताएं कि COVID-19 के हवाले से क्या मेयर्स जो है स्मेडा ले रही है, प्लीज। जी हसन, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी स्मेडा का थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं। स्मेडा इज बेसिकली अ प्रीमियम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान
who is working for the SMEs development. और अगर SMEs की बात की जाए, क्योंकि इस टाइम जो मेजॉरिटी जो अफेक्टेड बिजनेस कम्युनिटी है वो SMEs भी उसमें हैं, बिकॉज SMEs जो है उनका जो आपकी GDP है उसके अंदर 35 to 40% रोल होता है, ठीक है। और अगर जो एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर अभी जो रिसेंट जो सर्वे रिपोर्ट थी उसके मुताबिक जो है पाकिस्तान दे हैव टू सफर अ लॉस ऑफ $5 billion, ठीक है, उसमें से कुछ $1.5 billion जो है वो एग्रीकल्चर और माइनिंग सेक्टर को है, और ऐसे ही $1.94 billion जो है वो बिजनेसेस में है, ट्रेड के अंदर है, $253 million होटल्स और रेस्टोरेंट्स के अंदर है, ऐसे ही बहुत से और जो फिगर्स उन्होंने जो है इनिशिएट किए हैं। ओवरऑल देखें तो GDP जो है वो एटलीस्ट 1.5% जो है उससे उसको अफेक्ट करेगा ये, ठीक है। अगर इश्यूज़ की बात की जाए जिसकी वजह से एक एनजाइटी और एक स्ट्रेस का लेवल जो है वो इंडिविजुअल्स में भी, एम्प्लॉयज़ में भी और आपके जो बिजनेस कम्युनिटी है उनके अंदर क्रिएट हुआ हुआ है, नॉर्मली उनके प्राइमरली इश्यूज़ जो है वो इनकम लॉस के हैं, ठीक है, कैश फ्लो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, उनके शट डाउन्स हैं, ठीक है, इंडस्ट्री जो है वो ऑपरेट नहीं कर रही, कंजम्पशन कंप्रेशन की जो बात है, एक्सपोर्ट ऑर्डर्स जो हैं वो कैंसलेशन की बात है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनडायरेक्टली और डायरेक्टली दे आर यू नो क्रिएटिंग एनजाइटी, और जो बिजनेस कम्युनिटी के जो ऑनर्स हैं, ठीक है, जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं दे आर इन द स्ट्रेस फेज, सो उनको कैसे आपने जो है इस स्ट्रेस फेज से बाहर लेके आना है। और इसमें सबसे बड़ी चीज़ यह है कि जो इससे अफेक्टेड लोग हैं, जो इस टाइम वो मेजॉरिटी जो है उनमें स्ट्रेस पाया जाता है, अगर आप बात करें तो इनमें सिर्फ SME जो बिजनेस ऑनर्स नहीं हैं, उनके अंदर उनके परमानेंट और कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ भी हैं, सीजनल एम्प्लॉयज़ भी हैं, डेली वेजेस हैं ड्यू टू ले ऑफ्स है या नॉन पेमेंट ऑफ वेजेस है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनके अल्टीमेटली जो है वो स्ट्रेस की तरफ लेके जाती है। तो गवर्नमेंट ने और SMEDA ने जो उसके अंदर एक प्रोग्राम इनिशिएट किया था विद द हेल्प ऑफ गवर्नमेंट, इट वाज अनाउंस्ड अ रिलीफ पैकेज ऑफ रुपीज 1300 billion फॉर द कंट्री, सो विच इज डेफिनेटली विल बी एलोकेटेड टू द बिजनेस कम्युनिटी, और उसमें से कुछ दूसरे वेज अर्नर्स भी होंगे। इसमें से जो स्पेसिफिक 100 billion का पैकेज है डेट इज़ फॉर द एग्रीकल्चर सेक्टर, ठीक है, और फॉर द SMEs, और ये सारे SMEs जो हैं इनके अंदर उनके एम्प्लॉयज भी हैं जो जिनको आप कहते हैं पॉसिबली वेज अर्नर्स हैं, ठीक है, तो उनको सपोर्ट करने के लिए SMEDA ने ये इनिशिएटिव लिया हुआ है, और इसकी पॉलिसी जो डेवलपमेंट जो है वो डेवलपमेंट फेज में है, और इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस अप्रैल hope so will be able to you know identify the industries who have been affected by this COVID-19, aur uske andar individuals jo affect hue hain due to layoffs, aur specially ye wala jo portion hai layoff ka termination ka wo inshallah uske andar wo bhi cover hoga, aur isme jo hai SMEDA ki ek initiative hai jo ki grant program hai up to ₹500,000, ठीक है, जिसके कुछ बेसिक प्राइमरली एक उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, जिसके अंदर के आपका जो बिजनेस है वो रजिस्टर्ड हो, और आपका जो बिजनेस है एटलीस्ट 1 year से रजिस्टर्ड हो, और जो COVID-19 वाली सिचुएशन है ये तो अब आई है, ये इनिशिएटिव उससे पहले भी चल रहा था मीनवाइल उसी दौरान, तो जो SME है उसके लिए ₹500,000 की ग्रांट भी है, उसके सर्टन यू नो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फिर डिटेल में डिस्कस भी की जा सकती हैं और उनको शेयर भी किया जा सकता है, ऑलरेडी वेबसाइट पर अवेलेबल है। तो इस सारे लॉस को कवर करने के लिए ये दो पोर्शन हैं, एक तो 100 billion की जो ग्रांट है उसको एलोकेट किया जाएगा एग्रीकल्चर सेक्टर को और ऑल SMEs जो अफेक्ट हुए हैं, स्पेशली जो लेऑफ्स वाला पोर्शन है गवर्नमेंट उसके अंदर भी एक पॉलिसी बना रही है, और SMEDA इज अ मेजर पार्ट ऑफ दिस पॉलिसी प्लानिंग। और जो सेकेंड चीज है इसके अंदर, क्योंकि मेरा SMEDA में जो मेरा रोल है दैट इज इन द ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट फॉर SMEs, सो अभी जो पोस्ट कोरोना जो सिचुएशन आएगी उसके अंदर एवरीवन नीड टू प्रिपेयर फॉर द मल्टीटास्किंग स्किल, जैसे हम आज बात भी कर रहे थे कि यू नीड टू बी मल्टीटास्किंग पर्सनालिटी, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन ने अगर किसी को रिटेन किया होगा ड्यू टू मल्टीटास्किंग किया होगा, और जो है अगर आप मल्टीटास्किंग नहीं कर रहे तो यू नीड टू लर्न न्यू थिंग्स इन ड्यूरिंग दिस COVID-19 टाइम, और आपकी डेफिनेटली सैलरी पे इफेक्ट आएगा, सैलरीज विल बी रिड्यूस्ड, सो कीपिंग इन व्यू ऑल द सर्कमस्टांसेस
the managers, the leaders, they need to develop new skills in their team. और उसके लिए SMEDA के कुछ platforms हैं online, जिसके अंदर SME clinics हैं, आपको online आपकी queries का जो है वो answer मिलेगा, और technical trainings भी हैं, skills oriented trainings भी हैं, business को digitalize करने की trainings भी हैं, और one-on-one session भी हैं इसके अंदर, कि आप एक one-on-one discussion भी कर सकते हैं, rather than क्योंकि trainings आजकल SMEDA की भी सारी postpone हुई हैं due to COVID-19. तो ये सारी चीजें हैं जो आपको बीइंग एन इंडिविजुअल और बीइंग अ मैनेजर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन यू नीड टू बी रेडी फॉर द अपकमिंग चैलेंजेस, जो आपके चैलेंजेस आने हैं पोस्ट कोरोना और अभी भी चल रहे हैं, ऑल्दो वर्क फ्रॉम होम चल रहा है लेकिन बहुत सारी ले ऑफ्स हो रही हैं, सो यू नीड टू प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर अपकमिंग यू नो मल्टीटास्किंग. सो इसके लिए आपको मल्टीपल ट्रेनिंग्स लेनी होंगी. लेट्स से आप एचआर का काम कर रहे हैं, यू नीड टू लर्न हाउ एडमिनिस्ट्रेशन वर्क्स आउट. तो अगर आप एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस का काम कर रहे हैं उसके साथ भी आपके साथ कोई रोल ऐड किया जा सकता है. एचआर वाला एक बंदा अगर पेरोल पे काम कर रहा है, ही नीड टू लर्न ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, ही नीड टू लर्न के जो कंपनसेशन एंड बेनिफिट्स में क्या होता है, ही नीड टू लर्न के जो टैलेंट एक्विजिशन है वो क्या चीज़ है, और परफॉर्मेंस मैनेजमेंट को कैसे देखना है, क्योंकि जो सबसे क्रिटिकल एस्पेक्ट आफ्टर दिस टैलेंट मैनेजमेंट जो है वो परफॉर्मेंस मैनेजमेंट वाला भी होगा, क्योंकि बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो हैं मे बी इस साल जो नेक्स्ट कमिंग ईयर जो है फाइनेंशियल ईयर उसके अंदर इंक्रीमेंट्स की तरफ नहीं जाएंगे, बोनसेस की तरफ में भी ना जाएं. सो मेरी यही जो है सजेशन भी है इंडिविजुअल्स से भी और जो बिजनेस कम्युनिटी भी है उनसे भी, कि आप अपनी टीम को नई स्किल्स नई ट्रेनिंग्स के लिए रेडी करें, ताकि दे नीड दे कैन बी मल्टी टास्किंग पर्सनैलिटी टू रिटेन इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो आपकी सस्टेनेबिलिटी के लिए आई थिंक इट्स अ मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इन टर्म्स ऑफ ट्रेनिंग. सो इसी चीज़ें मैं इसमें प्लेटफॉर्म पे आप तक जो है वो कन्वे करूँगा और सारे पार्टिसिपेंट्स के साथ, कि एक तो वो ग्रांट्स इनिशिएट की हुई हैं, डेट विल बी डेफिनेटली विल बी डिसबर्स टू द बिजनेस कम्युनिटी. जब वो बिजनेस कम्युनिटी को डिसबर्स होंगी तो जो इंडिविजुअल्स हैं जो इन COVID-19 की सिचुएशन की वजह से अफेक्ट हुए हैं उनको भी उसका रिलीफ मिलेगा. So keeping in view all these circumstances, let's hope for the best. Or inshallah, there is a time, जो दूर नहीं है inshallah, when all the situation will be clear. और जैसे कि सारे ही मौजूद पैनलिस्ट ने गाइड किया है कि एनजाइटी को स्ट्रेस को कैसे रिड्यूस करना है, तो इनशाला ये स्ट्रेस और एनजाइटी भी इनशाला बहुत जल्द खत्म हो जाएगी. जी हसन. थैंक यू वेरी मच बिलाल, बहुत शुक्रिया आपकी डिस्कशन से. मुझे मेरे मेंटोर की एक बात याद आ गई, जब भी कोई मुश्किल आती है कोई प्रॉब्लम आती तो मैं उनसे ये हमेशा पूछता कि सर ये कैसे हल होएगा ये प्रॉब्लम है कि, तो वो अक्सर ये कहते हैं कि यार लाइफ में जो सारे वक्त होते हैं ना वो टेम्प्रेरी होते हैं, वो आरजी होते हैं, वक्त ने निकल जाना है. इसलिए आपने इमरान खान साहब कहते हैं ना घबराना नहीं है, वो बिल्कुल ठीक कहते हैं कि हमने घबराना नहीं है, ये टाइम भी अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो इंशाल्लाह ये निकाल देगी. देखिए हमारी ज़िंदगी में ना बहुत सारे ऐसी मुश्किलात आई हुई हैं और हमें बहुत दफा ऐसे लगा है कि जिंदगी रुक गई है, लेकिन वो जिंदगी रुकी नहीं थी, जिंदगी चल पड़ी थी. तो आज भी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि आगे हमारी जिंदगी जो है वो चल पड़ेगी. तो अब मैं गुलाम मुस्तफा साहब जो हमारे गुरु हैं और इंशाल्लाह ताला आने वाले चंद साल बाद हम इसी बात पे एक दूसरे से डिस्कस करके हंस रहे होंगे, क्योंकि जब मुसीबत आती है कमाल की बात तो उस वक्त क्या आप उसको किस तरीके से रेडली इसको अवेलेबल करते हैं अपने लिए. तो इंशाल्लाह ताला हम अभी परेशान हैं मेंटली तौर पे भी, क्योंकि हमारा मुल्क भी जो है वो अंडर डेवलप है और लोगों को ले ऑफ का भी बहुत खतरा है, लोग अपने काम खत्म होने का भी बड़ा खतरा है. लेकिन इंशाल्लाह ताला ये मेरा बड़ा ईमान रब्बी है अल्लाह ताला की ज़ात में, आने वाले एक दो साल में हम इसकी बातें करके एक दूसरे से शेयर कर रहे और हंस रहे होंगे. तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद दुनिया कायम है, और जिसका ईमान पक्का होता है उसके सामने कोई भी मुसीबत जो है वो खड़ी नहीं रहती. शुक्रिया. अच्छा आप लोगों से ये डिस्कशन कहना चाहूंगी. जी आसमा प्लीज. जी मैं एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात ही कहना चाहूंगी कि हमारे मुल्क में जो है ना हम वर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस COVID-19. और अगर आप से एक इम्पोर्टेंट चीज़ शेयर करूँ कि लास्ट 10 to 15 years हो गए कि एक कॉन्सेप्ट जो है वो जनरेट हुआ, दैट इज़ बाय द नेम ऑफ वुका वर्ल्ड.
that is VUCA, V for stand for volatility, and then U for uncertainty, C for complexity, and A for ambiguity. तो ये जो वोका नॉर्म है हम इसके लिए प्रिपेयर नहीं थे. ऑल ऑफ ए सडन ये चीज़ें हमारे साथ हुई और हमें जो है पॉजिटिव एस्पेक्ट में अगर मैं इसको देखूँ तो आप देखें एवरीबडी इज इन टू डिजिटलाइज वर्ल्ड नाउ. अदरवाइज आप पहले सोचें कि हम कहाँ जूम मीटिंग्स किया करते थे, यहाँ पे वेबिनार्स किया करते थे. वी यूज टू फोकस ऑन वन टू वन मीटिंग्स एंड ऑल दैट, तो हमारा उसमें टाइम कंजम्पशन भी ज़्यादा होता था. बट नाउ एवरीबडी इज ऑन डिजिटलाइजेशन, लोग ट्रेनिंग्स करवा रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, वन टू वन कोचिंग सेशंस चल रहे हैं, काउंसलिंग सेशंस चल रहे हैं. तो इससे ये बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव आया जिसे हमने बहुत ज़्यादा लर्न किया कि हम लोग अपनी तमाम तर चीज़ों को डिजिटल मीडिया के थ्रू कैसे कर सकते हैं. अच्छा, मैं एक चीज़ और समझता हूँ कि देखिए इस COVID-19 ने ना हमें मौका दिया कि हम अल्लाह ताला के और करीब हो जाएं. बिल्कुल इजाद निसार साहब ने बड़ी प्यारी बात की और उन्होंने कहा कि जी कि ये वो टाइम है कि जिस पर हमें और ज़्यादा अल्लाह ताला से करीब होना पड़ेगा और अल्लाह ताला के करीब हम हो भी रहे हैं. चलते हैं अब हमारे HR गुरु जो हैं हमारे HR. जी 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 आलिया प्लीज. All those people जो at work हैं at the moment, या वो घर से बैठ के काम कर रहे हैं या घर से बैठ के you know they have no work, they're just sitting idle. Specifically those people those who have been laid off. Social media पे एक trend बन गया है, जो भी laid off होता है वो title लगाता है कि I've been laid off और company ने मेरे साथ ऐसे, they have started bad mouthing. मेरा recommendation, बहुत sincere suggestion ये होगा, please do not bad mouth. You never know, जब कंपनी वापस अपने पैरों पे खड़े हो जाए, they are not going to call you back, I'm sorry. Maybe I'm sounding cruel. लेकिन don't bad mouth even if you are being laid off. Think कि इस adversity को opportunity कैसे बना सकते हैं. Every adversity has a hidden opportunity in itself. और बिलाल ने बहुत सही कहा कि आपके पास जो टाइम अभी है, घर बैठ के आप आ रहे हैं, ऐसा कोई रूटीन नहीं है. और आप कहते थे यार अगर मेरे पास टाइम होता तो मैं ये किताब पढ़ लेता, मेरे पास टाइम होता तो मैं ये ऑनलाइन कोर्स कर लेता. यू हैव द टाइम नाउ, यू हैव द टाइम टू मेंड रिलेशनशिप्स. ये टाइम होता तो बच्चों को टाइम दे देता, ऑफिस का वर्क इतना है, बर्न आउट इतना है, इट्स अ टोटली न्यू वर्ल्ड. डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू, बट बी वेरी माइंडफुल ऑफ वॉट यू आर डूइंग और आपका बिहेवियर दूसरों पर कैसे इम्पैक्ट कर रहा है. नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में चेंज करना आपके खुद के बस की बात है. टिप्स अवेलेबल हैं, इंटरवेंशंस हैं, लेकिन अगर आप चाहते ही नहीं हैं और आप यू नो आसपास के माहौल से ढूंढ ही नेगेटिविटी रहे, तो फिर आपको मैनेज करना बिफोर वर्क एंड वंस योर ऑन वर्क बहुत मुश्किल हो जाएगा. तो जस्ट स्टे पॉजिटिव, दिस टू शैल पास, एंड जस्ट स्टे कनेक्टेड विद ईच अदर एंड ऑल विल बी गुड इंशाल्लाह. दैट वाज माय वंडरफुल आलिया, एग्रीड. और बिल्कुल मैं आपसे एग्री करता हूँ और यकीन माने ये इस सेशन के बाद आई एम ऑल्सो वेरी एक्साइटेड. और मेरी जितनी एग्जाइटी थी कोविड से रिलेटेड या जो क्वेश्चन मेरे जहन में थे, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फीलिंग वेरी वेरी फ्रेश. और अब नाउ जो टर्न आती है वो हमारे जो गुरु हैं HR लेजेंड्स के फोरम हैं, जो हमारे उस्ताद मुख्तरम हैं गुलाम मुस्तफ़ा साहब. गुलाम मुस्तफ़ा साहब, पूरे सेशन में आप खामोश रहे और सुनते रहे, तो अब आपने आगे सेशन को कंक्लूड भी करना है. मेरी तरफ से यहीं तक का था, मैं यहीं तक कहूँगा. अब मुझे ये बताएं कि ये जो जिस तरह कोविड की सिचुएशन चल रही है और ये प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, इश्यूज आ रहे हैं, जो एग्जाइटी है, आप क्या समझते हैं कि क्या ऐसे स्टेप्स जो हैं वो लेने चाहिए एक इंडिविजुअल को कि वो इस एग्जाइटी से जो है वो बच सके. जी गुलाम साहब. जी फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं तमाम पैनल के जो मेंबर्स हैं उनका बहुत मशकूर हूँ, स्पेशली जो हमारे सीनियर मेंबर्स हैं, एजाज साहब हैं, आलिया हैं, असमा हैं, साइमा हैं, आतिफ साहब हैं, हसन रजा साहब हैं, बिलाल साहब हैं, रुमैसा, ऑल आर सीनियर. आई कंसिडर के ये सब लोग इतने इंटेलिजेंट हैं, इनके सामने मैं सिर्फ अपना सबक सुना सकूँगा. तो मैंने आप सब लोगों की बातों से सीखा, समझा और परखा है अभी. तो देखिए पहली चीज़ तो यह है कि हसन साहब के हम एज ए नेशन जो है ना ओवरऑल हम लोग बहुत एब्रप्ट हैं, बहुत क्विक हैं. हम लोग जो है सिचुएशन को बहुत क्विक रिस्पॉन्स करते हैं, हम लोग वेट नहीं करते और हम लोगों के माइंड में जो नेगेटिविटी है वो फौरन बहुत जल्दी आ जाती है.
तो मैं एक तो सब लोगों से रिक्वेस्ट ये करूँगा कि वी नीड टू बी पॉजिटिव इन एवरी एस्पेक्ट। अच्छा, अब लोगों को जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हैं वो किस किस चीज़ के हैं जो मैंने अभी सारे अंडरस्टैंड किए हैं, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँ किसी का माइक ओपन है मेरे से, अगर वो माइक अपना ऑफ कर दें तो उससे जो है कि शोर कम हो जाएगा जी। किसी को जो जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है उसकी जॉब खोने का है, किसी को बिजनेस के ख़त्म होने का है, क्योंकि जॉब वाले तो ये एक्सप्रेस कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि जी उनकी जॉब खत्म होगी, उसको ऑर्गेनाइजेशन ने ले ऑफ कर दिया। हाउ अबाउट अ दुकानदार कि जिसकी जिसकी एक छोटी सी दुकान थी और उसकी वो दुकान बंद हो गई है, और हाउ अबाउट सम रेड़ी वाला के जो कि अपनी रेड़ी लेके निकलता था सुबह और शाम तक वो फ्रूट बेचता था या कोई ऐसी चीज बेच के वो अपने बच्चों के लिए रोजगार लेकर जाता था, उसके बारे में क्या ख्याल है? हाउ अबाउट के जो वो मजदूर या मिस्त्री होता था जो कि किसी जगह पर जाकर वो तामीर करता था किसी घर को, उसका काम खत्म हो गया, तो जॉब वाले जो है वो अपनी फ्रस्ट्रेशन में है और कारोबार वालों के अपना सो गए। फिर कुछ लोगों को टेंशन है कि उनको घर पे रहना पड़ रहा है, कि वो टेंशन है। अब कुछ लोगों को ये टेंशन है कि उनको इस सिचुएशन में जब लोग घर पर हैं तो उनको ऑफिस जाना पड़ रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल बैंकिंग सेक्टर है, उससे कि बैंकिंग सेक्टर के लोग अभी भी ऑफिस अपनी जॉब के लिए जा रहे हैं, सो कुछ लोगों को ये डिप्रेशन है। फिर कुछ लोगों को ये डिप्रेशन है कि जी वो बाहर जाकर खाना नहीं खा सकते, और कुछ लोगों को ये डिप्रेशन है कि वो बाहर जाकर वो शॉपिंग नहीं कर सकते, वो घूम फिर नहीं सकते उस तरह से आजादाना, लॉन्ग ड्राइव पे नहीं जा सकते, वो वाली एक्टिविटीज नहीं कर सकते, ये लोगों को डिप्रेशन है। फिर कुछ लोगों को ये डिप्रेशन है कि वो फिजिकली फ्री हैं तो वो अपने आप को फिजिकली कैसे इंगेज करें। फिर कुछ लोगों को ये डिप्रेशन है कि वो फिजिकली तो बिजी है लेट से, लेकिन वो मेंटली बिजी नहीं है, तो उन्होंने अपने आप को मेंटली बिजी कैसे करना है। सो ये लोगों के इस वक्त डिप्रेशन हैं, ये लोगों की टेंशन हैं कि भाई मेरी जॉब चली गई, मुझे घर पे बैठना पड़ रहा है, मुझे बाहर नहीं मैं जा सकता, मुझे इस सिचुएशन में बाहर जाना पड़ रहा है। सो मेरा ये ख्याल है कि ये जो सारी सिचुएशंस हैं ये इतनी इजी टू मैनेज है। जॉब अगर लेट से कोरोना ना होता, अगर किसी की जॉब खत्म हो जाती फिर क्या करते हम लोग? हेलो गुलाम साहब, आप मेरे ख्याल है आवाज नहीं आ रही, आपको आवाज आ रही गुलाम मुस्तफा की? नहीं नहीं, उनकी आवाज असल में अभी चली गई है, उससे पहले तक तो आ रही थी, आई थिंक जस्ट अ सेकंड नेट का इशू है हसन, आई थिंक देयर इज एन कनेक्टिविटी। जी हसन, दो जुमले बोलूंगा फिर इजाजत चाहूंगा मैं। गुलाम साहब आ गए, गुलाम साहब इजाज सवाल का जवाब है आपका हसन, वो यह कि ये असल में सारी गेम अब च्वाइस की है। अब च्वाइस क्या है, जरा दो जुमलों में सुन लीजिए कि यहाँ हमें मेंटली स्ट्रांग होना है या स्ट्रांगली मेंटल बनना है। नंबर वन, स्ट्रांगली मेंटल या मेंटली स्ट्रांग, या हमें एंडलेस होप या होपलेस एंड, या होपलेस एंड या एंडलेस होप। और तीसरा, या हमें विक्टिम बनना है इस सिचुएशन से या हमें विक्टर बनना है इस सिचुएशन से, या हमें मेल्टडाउन होना है या लॉकडाउन में रहना है। ये डिपेंड करता है हमारी चॉइस पे, क्योंकि सर्कमस्टांसिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, चॉइसिस पे हमारा कंट्रोल है, रिस्पॉन्स क्या करना है हमने सिचुएशन में, और रिजल्ट पे भी हमारा कंट्रोल नहीं है। तो जो इंसान के इख्तियार में है, एक दुआ है, उस दुआ के बाद मैं इजाजत चाहूँगा, ये बड़ी मशहूर दुआ है, उसको हम सेरेनिटी प्रेयर भी बोलते हैं, कि ओह माय गॉड गिव मी द पीस एंड पेशेंस टू एक्सेप्ट द थिंग्स आई कैन नॉट चेंज, क्या मेरे खुदा मुझे सब्र अता कर उन चीज़ों के बारे में जिनको मैं तब्दील नहीं कर सकता या कर सकती, और सेकंड ए अल्लाह गिव मी द करेज टू एक्सेप्ट द थिंग्स आई कैन नॉट चेंज और आई कैन चेंज, जो मैं चीज़ें तब्दील कर सकती हूँ या कर सकता हूँ उसके लिए मुझे हौसला दे, और लास्ट में ए मेरे खुदा मुझे विज़डम अता कर कि व्हाट आई कैन कर सकती हूँ और क्या तब्दील नहीं कर सकती हूँ, उसके लिए मुझे शऊर फहम और अदराक दे। तो एक छोटी सी एक्सरसाइज है, ये लिस्ट बना रहे हैं कि व्हाट वी कैन चेंज एंड व्हाट वी कैन नॉट चेंज, और इस दुआ को सुबह दोपहर शाम चाय के साथ पानी के साथ दूध के साथ पढ़ें, खुदा से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे हौसला ताक कर जो मैं तब्दील कर सकता हूँ, जो वो अपनी ज़ात हो और चाहे वो आप दूसरों के साथ करना चाहें, और अल्लाह ताला के साथ ये आपकी एक कमिटमेंट है कि ये जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सारे सिनेरियो में वो सेल्फ आइसोलेशन ऑफ मीडिया है। एक तो सेल्फ आइसोलेशन है ना, एक सेल्फ आइसोलेशन ऑफ मीडिया, कि मीडिया को एक रोजा शुरू होने वाले हैं अगले हफ्ते से,
तो एक मीडिया का एक हफ्ते का रोजा रख के देखिए, खुदा की कसम आपकी ज़हनी हालत बदल जाएगी, बिल्कुल तंदुरुस्त वैसे ही नॉर्मल हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच हसन। थैंक यू यासर, थैंक यू वेरी मच, वंडरफुल वंडरफुल डिस्कशन। आप तो ना चार्ज कर देते हैं बंदों को यार, जबरदस्त। थैंक यू यासर, वंडरफुल जी। आतिफ सिद्दीकी साहब, यार गुलाम साहब मेरी तरफ देख रहे हैं लगातार, तो प्लीज जरा जल्दी जल्दी से आपने कंक्लूड करना है, क्योंकि गुलाम साहब ने सेशन कंक्लूड करना है इन द एंड। साहब बस एक, मैं लोग इसको वबा कहते हैं, अगर मैं इस पे कुछ कहना चाहूं तो, अगर मुझे आप अलाउ करें, एक मिनट की बात कहना चाहूंगा अगर आप मुझे अलाउ करें तो। जी जी जरूर जरूर। देखिए लोग जो कहते हैं ना कि वबा के दिन है, ठीक है जी मैं मानता हूँ वबा के दिन है, मगर ये दिन भी खुदा के दिन है। दिलों से मायूसियों को निकाल लो, जरा सा आगे जाओगे तो शफा के दिन है। तो हमें इस बात पर पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है वबा है लेकिन इसके लिए शफा भी है। ग्रेट। एक हमें ना कोरोना की सिचुएशन को हैंडल करने के लिए एक इंशाल्लाह हम लोग मुशायरा प्लान करते हैं, ताकि वो जो इकबाल इकबाल ने पॉजिटिविटी का बड़ा अच्छा इनिशिएटिव होगा, आइडिया बुरा नहीं है आपका, उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है। और हसन साहब लेट्स प्लान, और बिलाल साहब हमारे चूंकि लाहौर चैप्टर के लीड है तो इनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे कि जी बिलाल साहब शायद ढूंढे भी पावरफुल किस्म के, आपको तो पैनलिस्ट में मिल जाएंगे दो तीन, तो वैसे इंशाल्लाह कर लेते हैं। हिडन टैलेंट भी है हमारे अंदर ना काफी लोगों में, लेकिन उसमें शेर हमने डिप्रेसिंग नहीं पढ़ने, उसमें हमने पढ़ने वही है वो महबूब वाले नहीं पढ़ने, ये एनर्जी वाले साथ साथ वाले पढ़ने, जहां दी साथ साथ वाले एग्जैक्टली। सो थैंक यू वेरी मच, रैप अप करते हैं। तो मैंने यही अभी मैं आप लोगों से बात कर रहा था कि कुछ लोगों को ये टेंशन है कि वो मेंटली बिजी नहीं है, कुछ को ये टेंशन है कि वो फिजिकली बिजी नहीं है, और कुछ को ये टेंशन है कि वो बिल्कुल बिजी नहीं है। तो मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग अटेंड कर रहे हैं और जो लोग अभी हमें अटेंड नहीं कर सके, कि आप सब लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि काइंडली जो है आप लोग पॉजिटिव नहीं इस सिचुएशन में, और इस सिचुएशन को पॉजिटिव साइड पे ले जाकर ही हैंडल करने की कोशिश करें, ठीक है। तो इसके साथ में कुछ क्वेश्चंस हमारे पास थ्रो किए गए हैं, वो मैं क्वेश्चंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। एक पहला क्वेश्चन है वकास पराचा साहब ने किया है जी, उनका क्वेश्चन आलिया कश्मीरी से है, मैं उनका क्वेश्चन पढ़ के सुनाता हूँ आपको ताकि बाकी सब लोग भी सुन लें। व्हाट विल बी द आउटकम फॉर द इंडस्ट्रियल सेक्टर अबाउट फियर एंड लॉस ऑफ जॉब्स टुवर्ड्स द मोटिवेशन लेवल ऑफ एम्प्लॉइज, other than close communication what other coping skills do you recommend? The over to Alia. Repeat the question. Gulam sir, can you repeat the question? Mujhe sahi se samajh nahi aaya. Other than, hello Alia, aapko meri awaaz aa rahi hai? Abhi aayi, aap thoda sa question zara repeat karenge please. क्वेश्चन है कि व्हाट विल बी द आउटकम फॉर द इंडस्ट्रियल सेक्टर अबाउट फियर एंड लॉस ऑफ जॉब टुवर्ड्स मोटिवेशन लेवल ऑफ एम्प्लॉइज, अदर देन क्लोज कम्युनिकेशन व्हाट अदर कोपिंग स्किल्स डू यू रिकमेंड? आई थिंक क्लोज कम्युनिकेशन तो की फैक्टर रहेगा, राइट, एंड देन टॉकिंग टू पीपल इंडिविजुअली वन ऑन वन लेवल पे, कि उनको अगर आपने रिटेन रखना है, कोई एडिशनल स्किल्स सिखाना है तो आप उनके लिए क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं सो दैट दे कैन बी रिटेन। मेजर तो यही दो चीज़ें रहेंगी कि आप उनसे वन ऑन वन इंटरेक्शन रखें, कम्युनिकेशन अपना क्लियर रखें, अगर आपके पास मल्टीटास्किंग की रिक्वायरमेंट है तो वो कौन से लोग हैं जो पोटेंशियल रखते हैं एंड यू एक्चुअली वॉन्ट टू हैव देम ऑन बोर्ड एज वेल, आप उनको किस तरह मल्टी स्किल्ड बना सकते हैं आइदर बिफोर द थिंग्स ओपन या वंस द थिंग्स ओपन। तो ये दो से तीन मोटी मोटी चीजें हैं जो मेरे ज़हन में है कि आप अपने एम्प्लॉइज के साथ कर सकते हैं अदर देन दी कम्युनिकेशन। थैंक यू वेरी मच आलिया। एक हमारे पास और क्वेश्चन है आसिफ रहीम साहब ने किया है, वो कह रहे हैं कि व्हाट डू यू एडवाइस टू एचआर प्रोफेशनल्स टू बी प्रिपेयर्ड फॉर द चैलेंजेस पोस्ट कोविड 19 सिचुएशन, व्हेन द कोरोना विल पास ऑन सिचुएशन विल इंप्रूव, एनी न्यू स्किल्स रिक्वायर्ड टू लर्न और एनी टूल्स टू सिचुएशन। तो इसमें दो चीजें हैं, एक तो वो लोग जो नौकरी पेशा है उन्हें अपने आप को कैसे सस्टेनेबल बनाना है, और दूसरे वो लोग जो जिनका अपना कोई बिजनेस है या वो घर से ऑपरेट करें तो उनके लिए क्या है। सो इन केस ऑफ पीपल हु आर वर्किंग फ्रॉम होम,
organizations, उनके लिए बेस्ट ये है कि वो कोई ना कोई अपने आप अपने अंदर आइडेंटिफाई करें कि व्हाट आर देयर स्किल्स, व्हाट दे कैन डू टू एनहांस देयर परफॉर्मेंस एट वर्कप्लेस. और उसके लिए ये बहुत ही अच्छा है कि कोविड 19 की सिचुएशन के दौरान बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ ने, इंटरनेशनल वेल नोन यूनिवर्सिटी लाइक हार्वर्ड, येल यूनिवर्सिटी, इन लोगों ने बहुत से प्रोग्राम्स अपने ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिए. तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम जिसमें आप अपने अपनी अच्छी से अच्छी अकॉर्डिंग टू योर एरिया एक्सपर्टीज आप उसको स्ट्रेंथ बिल्डअप करें, सर्टिफिकेशंस कोर्सेज करें, ऑनलाइन करें. उससे आपकी जो है ना नॉलेज इन्हेंस होगा, यू वुड बी एबल टू नो हाउ टू इम्प्लीमेंट न्यू स्ट्रैटेजीज इन योर ऑर्गेनाइजेशन. नाउ जो दूसरे लोग हैं जो अपना बिजनेस चला रहे हैं, जब वो घर बैठे हैं या वो फारिग हैं या कुछ सोच रहे हैं, तो उनके लिए बेस्ट है कि अब यू नो विद द चेंज दिस आफ्टर दिस पेंडेमिक लोगों में बहुत ऑर्गेनाइजेशन में बहुत चेंजेस आएंगे, लोगों के माइंडसेट में बहुत चेंजेस आएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से आपके रिचुअल्स में बहुत से चेंजेस आएंगे. तो उसको ओवरकम करने के लिए बेस्ट है कि आप लोग फ्रीलांस काम करना शुरू करें, फ्रीलांस काम करना शुरू करें. बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस जो है परमानेंट एम्प्लॉयज़ हायर करने को अवॉइड करेगी क्योंकि दे कैन नॉट पे देम ऑन मंथली बेसिस, तो दे प्रेफर टू गो फॉर प्रोजेक्ट बेस्ड वर्क. तो अपनी स्किल्स को इतना स्ट्रेंथन करें, और वो स्ट्रेंथनिंग आपने कैसे करनी है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपको सेल्फ अवेयरनेस होना. आपने अपने आप को जानना है कि व्हाट आर माय स्ट्रेंथ्स, मुझे किस चीज़ में एक्सेल करना है. उसके लिए आप अपनी पर्सनालिटी टेस्टिंग करवा सकते हैं. बिकॉज अभी मैं साइकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रही हूँ, तो आपकी पर्सनालिटी की अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है कि आपको किस काम में आपका दिल लगता है, आप क्या करना चाहते हैं, आप किस चीज़ में एक्सेल करना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं. उसके लिए आप अपनी पर्सनैलिटी असेसमेंट करवाएं, पर्सनैलिटी एनालिसिस करवाएं. और अगर वो भी पॉसिबल नहीं है, और कुछ लोगों को खुद से पता है कि हाँ मैं आई फील गुड टॉकिंग टू पीपल, आई फील गुड टू कम्युनिकेटिंग विद पीपल, तो बेस्ड ऑन योर स्ट्रेंथ्स तो आप उसमें आप फील अपनी स्किल्स डेवलप करें थ्रू ऑनलाइन सेशंस बाय कनेक्टिंग विद द रेलेवेंट पीपल इवन इन पाकिस्तान, स्टार्ट मेकिंग रिलेशनशिप्स और उनसे बात करके अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करें. और उस पर आप फ्रीलांस अपना काम करना शुरू करें क्योंकि ऑर्गेनाइजेशंस आर गोइंग फॉर प्रोजेक्ट बेस्ड वर्क इन फ्यूचर नाउ. थैंक यू अस्मा, आपने क्वेश्चन को आंसर करने का. एक हमारे पास क्वेश्चन है अस्मा शेख का, उनका क्वेश्चन है व्हाट एचआर लेजेंड इज डूइंग फॉर लेड ऑफ एम्प्लॉइज. तो देखें एचआर, ये जो आप इस वक्त आपने एक एक्टिविटी ज्वाइन की हुई है फ्री ऑफ कॉस्ट, ये भी एचआर लेजेंड्स ने प्लान किया है. एंड वी आर इन्वेस्टिंग मनी इन दिस टाइम. हाउ इन्वेस्टिंग मनी, वी बॉट यू नो द कनेक्शन ऑफ जूम, हमने पेड कनेक्शन पेड लाइसेंस के लेकर हम आप लोगों को ये लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं और ये आपको नेटवर्किंग एनवायरनमेंट भी दिया जा रहा है. अस्मा आप अपना जरा माइक ऑफ कर रहे हैं प्लीज. तो ये जो हमारा लर्निंग एनवायरनमेंट, ये जो हमने लर्निंग एनवायरनमेंट आपके लिए क्रिएट किया है, दिस इज हाउ वी आर ट्राइंग टू हेल्प पीपल इन दिस करंट सिचुएशन. और इसके अलावा हम लोग और भी अगर कोई हमसे कुछ एक्सपेक्टेशन है लोगों की, तो आप हमें वन टू वन कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. वी कैन सी इफ वी कैन फैसिलिटेट. इफ यू आर डिस्कसिंग अबाउट फाइंडिंग न्यू जॉब अपॉर्चुनिटीज के उसमें एचआर एजेंट्स का क्या रोल है, तो श्योर इफ वी गेट एनी जॉब एडवर्टीजमेंट्स विद अस, वी कैन रोल इट आउट इन आर एचआर एजेंट्स फोरम ग्रुप. उसमें ऑलरेडी लोग काफी जॉब्स पोस्ट कर रहे हैं और कुछ लोगों को उससे जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल भी रही है. अच्छा गुलाम भाई, मैं इसमें ना ऐड करना चाहूंगा कुछ एक दो चीजें अगर आप इजाजत दें. जी अच्छा, इसके अंदर ये है कि हम करियर काउंसलिंग सेशन जो है ना वो प्लान कर सकते हैं. अगर किसी को जरूरत है तो आतिफ है, मैं हूँ, आप हैं, आप कर सकते हैं, हमारे पैनलिस्ट में से लोग हैं, वो उसकी काउंसलिंग कर सकते हैं कि इस तरह से. फिर मेन वाइल हम ये देख सकते हैं कि इस टाइम जितने भी लोग लेड ऑफ हुए हैं उनकी हम एक गूगल ड्राइव बना के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट के लिए हम जो सीवीज डाटा बैंक है अपना इकट्ठा कर सकते हैं. अगर कोई अपॉर्चुनिटी आती है तो हम अपने प्लेटफॉर्म से उनको फ्यूचर के लिए को देख सकते हैं कि किस तरह हम उनको रेफर कर सकते हैं. तो ये मेरे जहन में था कि गूगल ड्राइव पे हम अपनी एक बना के फोल्डर्स डिफरेंट लोगों के बना के उनको हम फोल्डर्स में डाल लेते हैं और फ्यूचर में जो जो अपॉर्चुनिटीज आती हैं तो हम विल सी दैट, उसको फिर हम वहाँ रेफर करते रहेंगे और करियर काउंसलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता रहेगा. एक मैं ऐड करना चाहूंगा बात एक और, देखें जो आफ्टर कोरोना ही होएगा ना, जो अपने आप को अपग्रेड करेगा एम्प्लॉई वो ही सर्वाइव कर पाएगा. अपग्रेड इन अ सेंस
के ट्रेनिंग कोर्सेज सर्टिफिकेशंस या मल्टीटास्किंग जिस तरह हमारे एक पैनलिस्ट ने बात की वो ही अपने आप को सर्वाइव कर पाएगा उस एनवायरनमेंट में. तो आपने उस तरफ भी फोकस करना है. नौकरी तो लेनी है लेकिन नौकरी लेनी है नौकरी के मायर जो पैरामीटर्स होंगे आफ्टर कोरोना वो डिफरेंट होंगे. तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि उस पैरामीटर्स उन पैरामीटर्स को जरूर मद्देनजर रखिएगा और अपने आप को अपग्रेड करें. ये वाला टाइम है कोरोना का कि आप डिफरेंट सर्टिफिकेशन कोर्सेज या कुछ ऑनलाइन सेमिनार चाहे वो एचआर लेजेंड्स ऑफर करें और लोग ऑफर करें आप उनको जरूर करें क्योंकि आप जितना सीखेंगे आपको आने वाले टाइम में वो चीजें उतने में हमारे और उनकी सैलरी उस तरह से मार्केट कंपटीशन वैसे ही बढ़ जाएगा. फ्रेश ग्रेजुएट्स जो है हमारा उसको तो ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है. जी गुलाम साहब. जी एग्जैक्टली आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं. और मैं नेक्स्ट चलता हूँ. क्वेश्चन है इरशाद अनवर साहब का कि उन्होंने अमरीन को अप्रोच करने की कोशिश की है. अगर आप चाहेंगे अमरीन इकबाल आप उनके फेसबुक पेज पे जाकर आप उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं एंड यू कैन ऑफर योर सर्विसेज टू बिकम पार्ट ऑफ द कोचिंग सर्विसेज. अच्छा नेक्स्ट इरशाद अनवर साहब का एक और क्वेश्चन है कि वो रुमैसा से पूछना चाह रहे हैं कि वो NDA एग्रीमेंट और लीगल सर्विसेज के पॉइंट ऑफ व्यू से. तो एक्चुअली ये हमारे आज के टॉपिक का पार्ट नहीं है. तो आप फ्रेंडली रुमैसा को अप्रोच कर सकते हैं ऑन हर लिंक्डइन प्रोफाइल. आप रुमैसा सरोही सर्च करें और वहां पर आप उनको ये क्वेश्चन कर सकते हैं कि जो लीगल सर्विसेज हैं NDA नॉन डिस्क्लोजर. जी जी मैं हूं यहां पे अवेलेबल. आप सॉरी मेरा अप्रोच करके उनसे ये क्वेश्चन कर सकते हैं as she is available on LinkedIn as well. So, ab hum log iske sath end karte hain. Yeah. With these two words, ki endless hope ya hopeless end. Ab hamari jo hope hai, wo endless honi chahiye. Aur Gulam sahab, aapki awaaz nahi aa rahi. गुलाम भाई जी आपकी आवाज नहीं आ रही. जी जी बिल्कुल बिल्कुल उनकी आवाज नहीं आ रही. मुझे भी नहीं आ रही है. जी अभी आ रही है आप लोगों का आवाज. जी अब आ रही है. जी जी अब वी कैन हियर यू. तो मैं बस इसको रैप अप करूंगा और मैं ये आप लोगों से कहूंगा कि एंडलेस होप या होपलेस एंड ये अब हमने डिसाइड करना है कि हमने इस सिचुएशन को अपॉर्चुनिटी में खुद कन्वर्ट करना है. किसी ने हमें कन्वर्ट करके नहीं देना. इस सिचुएशन में हमने खुद को खुद खुश रखना है. किसी ने हमें खुश नहीं रखना. हम अपने आप को अपने आप को फिजिकली मेंटली हर तरह से एक्टिवेट करें. एक्सरसाइज करें. अच्छी ईटिंग हैबिट्स रखें. घर वालों से बात करें. रिश्तेदारों से फ़ोन पे बात करें. व्हाट्सएप पे बात करें. अपने आप को काइंडली बिजी रखने की कोशिश करें. बिल्कुल भी एक मिनट के लिए भी खुद को फ्री ना करें. और लास्टली मैं ये कह के रैप अप करूँगा कि जो है आपको जो भी लर्निंग अपॉर्चुनिटी मिलती है काइंडली उसको अवेल जरूर करें. और एक कुरान पाक की आयत है ये आप सब लोगों को पता होगा. ये सुबह शाम दोपहर हर नमाज के साथ लाजमन पढ़ें. बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुरु मास्मी शैन फिल अर्दी वला फिस समाई वहुवा समीउल अलीम. ये जो दुआ सुबह शाम दोपहर हर वक्त पढ़ेगा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वादा किया है कि मैं उसको हर किस्म की दुनियावी और नॉन और अननोन जो भी मसाइल हैं प्रॉब्लम्स हैं मैं उससे उसको महफूज रखूंगा. अब आपका ये ईमान है कि अगर आपने ये दुआ पढ़ ली है तो फिर आपको ये जो कोरोना होने का खौफ है ना वो हट जाएगा. कि जी फिर आपका ये अल्लाह ताला पर यकीन होना चाहिए कि मुझे अब कोरोना नहीं हो सकता. ये फिर आपके यकीन के ऊपर है क्योंकि फेथ जो है ना इस वक्त वो बड़ा इंपॉर्टेंट है. अगर आपके फेथ में आपके यकीन में ये है कि आप खुश हैं आपकी सिचुएशन हैंडल हो जाएंगी. आपकी जॉब की सिचुएशन काम की सिचुएशन रोजगार की सिचुएशन सब अल्लाह ताला उसको मैनेज कर देगा तो डेफिनेटली एज सून एज पॉसिबल वो सारी चीजें रिजॉल्व हो जाएंगी. जी आप कुछ रुमैसा कहना चाह रही थी. जी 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 बिल्कुल. मैं सॉरी मुझे जरा बीच में कनेक्टिविटी इशू हो गया था तो जरा 5-10 मिनट अवेलेबल नहीं थी. मैं बस यही एक जो है कहना चाह रही थी कि बेसिकली वेरी सून जो है मैं इमिग्रेशन के हवाले से भी क्योंकि काफी सारी कंफ्यूजन्स और काफी सारी क्वेरीज और
सारी चीजें हैं, तो मैं सून एक ऑनलाइन वेबिनार, एक सेशन एचआर लेजेंड्स के साथ ही और गुलाम साहब के कोलैबोरेशन के साथ, हेल्प के साथ और जो है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ इंशाल्लाह सून वी विल कम अप विद दैट. मीनवाइल यू कैन अप्रोच मी ऑन माय लिंक्डइन प्रोफाइल विद माय नेम रुमैसा सरोही, एंड आपकी जो पर्सनल क्वेरीज हैं जो भी हैं उस पर आप मुझे कर सकते हैं, एंड स्टे ट्यून के क्या जो भी सारी डिटेल्स हैं जो मैं शेयर करूंगी. और ओवरऑल सारी कॉन्वर्सेशन बिफोर एंडिंग इट टुडे सेशन, आई जस्ट वुड लाइक टू ऐड फ्यू वर्ड्स फ्रॉम माय साइड. आई थिंक जो आपके पास सिर्फ एक ही सोल्यूशन है इस पूरे सारे प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने का, वो है पॉजिटिविटी. अगर आप अपने आप को पॉजिटिव रखना और पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट करना जानते हैं तो आई थिंक यू आर द बेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड. अपने मैंने कुछ दिन पहले एक आर्टिकल लिखा था किसी के लिए, तो उसकी एक कुछ वर्डिंग्स हैं खूबसूरत, आई होप कि वो सबको मोटिवेट करने में काम करेंगी. कि वी आर डिवाइडेड बाय कोरोना वायरस बट वी आर कनेक्टेड विद टेक्नोलॉजी, सो आप जो है टेक्नोलॉजी को इफेक्टिवली यूज करें. और आपने बहुत सारे वर्क प्लेस पे अपने कोलीग्स के साथ, अपने क्लाइंट्स के साथ, अपने कारोबार से रिलेटेड, अपने ग्राहकों के साथ, सबके साथ बहुत वक्त गुजारा है. ये एक वो वक्त है जो आप अपने आप के साथ गुजार सकते हैं, और जो खूबसूरत पर्सनालिटी और एक खूबसूरत इंसान आपके अपने अंदर है तो उसको समझने का मेरा नहीं ख्याल कि 2020 के बाद कभी इतनी खूबसूरत अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी. बिहेवियरल साइकोलॉजिकल इश्यूज आ रहे हैं, उसको आप तभी ओवरकम कर सकेंगे अगर आप खुद को समझना जानते हैं. हर स्ट्रेटजी, हर सोल्यूशन हर किसी पे काम नहीं करता, सो फॉर दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड विच थेरेपी एंड विच मेथड विच ट्रिगर इज समथिंग दैट एक्चुअली गोना वर्क ऑन यू. ठीक है जी, बस इतना ही, एंड स्टे सेफ एवरीवन, और बहुत सारी दुआएं सबके लिए, एंड थैंक यू सो मच टू एचआर लेजेंड्स एंड गुलाम मुस्तफा साहब फॉर कंडक्टिंग सच अ ब्यूटीफुल सेशन, एंड आई होप सबके लिए बहुत इफेक्टिव है. जी गुलाम साहब. ठीक है जी, रुमैसा थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग वेरी नाइस वर्ड्स. तो इसके साथ मैं इसको रैप अप करता हूँ इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, और अल्लाह ताला आप सब लोगों को, तमाम पैनलिस्ट को, तमाम पार्टिसिपेंट्स को, सब लोगों को इज्जतें, रहमतें, बरकतें, अजमतें, नेमतें, फजीलतें और अजमतें अता फरमाए. और बहुत शुक्रिया आप लोगों का. पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद.